First of all, I am thankful to School of Vocational Studies and especially Dr. Gopal Das for giving me this opportunity to interact with the participants from the various parts of the country. And you can say that part of a family that एक ही परिवार के हम हैं, मतलब इन्होंने हमको कहा और it's opportunity to interact with you. What I have learned in this system, because the whole system of distance education is totally based on technology. Without technology, we cannot think that how we can go ahead. So पूरी की पूरी जितनी भी प्रक्रिया है वो सारी technology enabled है, और जिसको हम technology enabled education भी कह सकते हैं, जिसमें आपके साथ जो मैं बातचीत करूंगा but I have experience in this system that is based on e-learning and report writing, feedback and surveys. ये कुछ एक इश्यूज हैं जो आपके साथ मैं बातचीत करूंगा इस डिस्कशन के दौरान. कोशिश करूंगा कि आई विल शेयर ऑल माय एक्सपीरियंस एंड व्हाट आई हैव लर्न ड्यूरिंग दिस डिस्टेंस एजुकेशन सिस्टम अबाउट टेक्नोलॉजी एंड व्हाट आई हैव लर्न इन रिसर्च. सो वी स्टार्ट दैट व्हाट इज एजुकेशनल टेक्नोलॉजी, पॉपुलर मॉडल्स ऑफ टेक्नोलॉजी एनेबल्ड लर्निंग, व्हाट इज ई लर्निंग, टाइप्स ऑफ ई लर्निंग मॉडल्स, report writing and document formation, how we can write the reports, what are the essential stages, importance of document formation, then feedback and surveys. In feedback and surveys, we will discuss feedback collection, analysis of feedback, survey, data information generated from the collected data. So start from technology enabled learning. आप देख रहे हैं कि चारों तरफ आज की डेट में जैसे ये पैंडेमिक जब से आया तो टेक्नोलॉजी का इतना ज्यादा बोलबाला हो गया है कि विदाउट टेक्नोलॉजी एजुकेशन की बात करना आज प्रेजेंट जो सिनेरियो उसमें इम्पॉसिबल सा एक लगता है. सेमिनार से हम वेबिनार की तरफ कब कन्वर्ट हो गए हमें खुद मतलब इसका अंदाज नहीं लगा. सो बेसिकली व्हाट इज टेक्नोलॉजी एनेबल्ड लर्निंग. टेक्नोलॉजी एनेबल्ड लर्निंग रेफर्स टू द डेवलपमेंट एंड एप्लीकेशन ऑफ टूल्स. क्या है डेवलपमेंट एंड एप्लीकेशन ऑफ टूल्स, विच इंक्लूड्स software, hardware and processes. What is the basic intent to technology enabled learning is to promote education, because technology enabled learning has been aiding its work as an aid to promote education to the last people of the country and wherever in the state to the last people of the state. So this is all about the technology enabled learning. It describes the use of technology platform, system and digital content to extend and enhance student-centered learning. The whole scenario is totally taken in view the student in center. Technology, what is technology in education enable learner to adjust to their own pace of learning. आपने देखा होगा कि technology enabled education जहां भी है वहां student according to his pace, मतलब जो उसकी speed है उसके हिसाब से जब उसके पास समय है he or she can see the video, watch the video and learn many more things which is available online and which is provided by the various provider through technology. So learner who need extra time, isme kya hota ki kuch ek learner jinko agar zyada time bhi agar unko chahiye hota to he or she can spend more time going over exercise and until they understand, jab tak unko concept jo samajh nahi aata तब तक वो उसमें उसको एक्सप्लोर कर सकते. और एज फार एज ऑन द अदर हैंड द अदर लर्नर्स हु नीड लेस सपोर्ट दे कैन कंटिन्यू एंड दे कैन गो अहेड. मतलब हर तरह के लर्नर्स के लिए यहाँ एक स्कोप है, एक फैसिलिटी है, फैसिलिटेशन उनको है कि जो लर्नर थोड़ा स्लो लर्नर्स है उनके उनको दोज हु कैन स्पेंड मोर टाइम ज्यादा टाइम स्पेंड कर सकते हैं उन चीजों को समझने में, और जो फास्ट जिनकी लर्निंग है वो आगे उन चीजों को समझ आगे जा सकते हैं. टीचर्स के लिए देखिए क्या रोल प्ले करता है, हेल्प दोज किड्स हु नीड मोर सपोर्ट टू इंडिविजुअल लेवल. टीचर वहां ज्यादा उसके साथ इन्वॉल्व हो सकता है, ज्यादा उसको सपोर्ट वो दे सकता है. दो तीन टर्म्स इसमें बहुत पॉपुलर यूज होती है, ई लर्निंग, ऑनलाइन लर्निंग एंड वर्चुअल लर्निंग. द टर्म ई लर्निंग बेसिकली इट्स अ वाइड कंसेप्ट, इट कवर्स अ वाइड सेट ऑफ एप्लीकेशंस एंड प्रोसेसेस इंक्लूडिंग कंप्यूटर बेस्ड लर्निंग, वेब बेस्ड लर्निंग, वर्चुअल क्लासरूम्स एंड डिजिटल कोलैबोरेशन. एज आई सेड अर्ली इट्स अ वाइडर कंसेप्ट. ई लर्निंग मीन्स इलेक्ट्रॉनिक लर्निंग विद
which covers a wide set of applications and processes, including computer based. On the other hand, as far as the online learning is concerned, it's a synonymous to web-based learning. What is web-based learning? Where learning is fostered by hypertext transfer protocol HTTP in internet or intranet. This is about online learning. So this is the basic difference between the e-learning and online. E-learning is a wider concept than online learning. Online learning basically is a part of e-learning. Virtual learning. The educational process of learning over the internet without having face-to-face contact. मतलब एक virtual environment जैसा अभी हमारे बीच में create हुआ virtual environment एक create किया जाता है. So learner को लगे कि जैसे वो he or she is in a classroom. Environment create किया जाता over the internet and with the help of various technology available. However, for some virtual learning may also include tele-learning, this may include sakti. So this is a basic difference between these terms, that is e-learning, online learning, and virtual learning. And further, if we talk about e-learning, is the use of technology, which enable people, or in this system, we can learn to learn anytime, anywhere, anytime. मतलब कभी भी कहीं भी किसी भी समय विद द हेल्प ऑफ दिस टेक्नोलॉजी वो पढ़ सकता है, नॉलेज एक्वायर कर सकता है, अपने नॉलेज को बढ़ा सकता है. तो ये ई लर्निंग से ही पॉसिबल है. टाइम एंड कॉस्ट सेविंग है. ई लर्निंग कैन ओवरकम द लिमिटेशन ऑफ टाइम, डिस्टेंस एंड रिसोर्सेस. ये कैसे डिस्टेंसेस को कम करता है? जैसे ट्रेडिशनल सिस्टम में क्या होता है कि हमको क्लास अटेंड करने के लिए क्लासरूम जाना पड़ता है और बहुत सारे रिसोर्सेस ऐसे होते हैं जो अवेल नहीं हो पाते, लेकिन ई लर्निंग इन सब को ओवरकम करता है और टाइम, डिस्टेंस और रिसोर्स का जो लिमिटेशन है उसको वो कम करता है. एक एज था इंडस्ट्रियल एज लर्निंग मॉडल से हम कहाँ पहुंच गए आज की डेट में अगर देखा जाए इसको, मतलब एक चार्ट में, तो डिजिटल एज हो गए लर्निंग मॉडल की, इंडस्ट्रियल एज टू व्हाट ए ट्रांसफॉर्मेशन विद द हेल्प ऑफ दिस टेक्नोलॉजी एनेबल्ड एजुकेशन. एक इंडस्ट्रियल एज लर्निंग मॉडल से हम डिजिटल एज लर्निंग मॉडल की तरफ आज की डेट में हम बढ़ चुके हैं. टेक्नोलॉजी विच सपोर्ट टीचिंग एंड लर्निंग यूजिंग ए कंप्यूटर वेब टेक्नोलॉजी. फर्दर क्लैरिफिकेशन अबाउट या टू डिफाइन ई लर्निंग, बेसिकली ब्रिजेस द गैप बिटवीन ए टीचर एंड ए लर्नर डिफरेंट वे. ये गैप जो टीचर और लर्नर के है ड्यू टू स्पेस एंड डिस्टेंसेस, क्योंकि लर्नर्स कहीं पे हैं, जो ट्रेनर है, टीचर्स हैं, वो कहीं दूसरी जगह पे है. तो ये टेक्नोलॉजी है ई लर्निंग क्या काम करती है, इट ब्रिजेस द गैप बिटवीन ए टीचर एंड ए लर्नर. टीचिंग एंड लर्निंग इज वन टू वन, इंडिविजुअल भी इसमें हो सकती है और बट इन क्लासरूम इट वेरीज विद द क्लास साइज. जैसे ट्रेडिशनल में क्या होता है कि बहुत सारे बच्चे एक साथ क्लासरूम में बैठे होते हैं, लेकिन ऑनलाइन जो हमारी लर्निंग है इसमें वन टू वन अप्रोच होती है, इंट्रैक्शन होता है, तो इसीलिए भी ई लर्निंग का रोल इसमें ज्यादा. अब थोड़ा सा ट्रेडिशनल और ई लर्निंग अप्रोच का अगर कंपेरिजन हम देखें कि कैसे, हाउ दे आर डिफरेंट फ्रॉम ईच अदर, ट्रेडिशनल एंड ई लर्निंग अप्रोच. क्लासरूम, अगर हम क्लासरूम की बात करें, ट्रेडिशनल में जो फिजिकली प्रेजेंस होती है वो बड़ी लिमिटेड साइज की होती है, क्योंकि ये कैपेसिटी है जहाँ पे नंबर ऑफ सीट्स डिफाइंड है, उससे ज्यादा स्टूडेंट्स या लर्नर स्टूडेंट्स उसमें एनरोल नहीं हो सकते. और वो सिंक्रोनस है. सिंक्रोनस मीन्स टू वे कम्युनिकेशन जहाँ पे होता है, टीचर ने कुछ पढ़ाया, स्टूडेंट ने वहां रिस्पॉन्ड किया. As far as e-learning is concerned, it's unlimited. कितने भी student एक ही time में कई जगहों से access करते हैं, तो वहाँ जो classroom का जो scenario वो unlimited है. Anywhere हो सकता है, any time हो सकता है, लेकिन classroom जो traditional की हम बात करते हैं वहाँ fix है. Class एक time होता है, उसी time को students को वहाँ आना है, teacher अपना lecture वहां देता है, स्टूडेंट्स क्वेश्चन रेज करते हैं. लेकिन दूसरी तरफ जो ई लर्निंग मोड है वो अनलिमिटेड मतलब स्ट्रेंथ है और एनी टाइम और एनी वेयर का कॉन्सेप्ट वहां लागू होता है. कंटेंट, एज फार एज ट्रेडिशनल क्लासरूम इज कंसर्न, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन हम करते हैं थ्रू प्रोजेक्टर, टेक्स्ट बुक, लाइब्रेरी, वीडियो कोलैबोरेशन, ये कंटेंट को डिस्प्ले करने का
मीडियम है ट्रेडिशनल क्लासरूम में। ऑन द अदर हैंड ई लर्निंग, मल्टीमीडिया हम यूज करते हैं, डिजिटल लाइब्रेरी यूज करते हैं, ऑन डिमांड हम उसको स्टूडेंट्स को कंटेंट अवेलेबल करवाते हैं। अगर ये जो दो क्राइटेरिया है क्लासरूम एंड कंटेंट, इसमें डिफरेंस ट्रेडिशनल से ई लर्निंग में देखिए कितना है, फिजिकल लिमिटेड साइज से हम अनलिमिटेड हो गए। सिंक्रोनस जो एक मोड था इसका, मतलब टू वे कम्युनिकेशन, वो कहाँ पे चेंज हो गया, एनी टाइम एनीवेयर। कंटेंट को जो हम प्रेजेंट करते थे स्टूडेंट्स के लिए, वो पावर पॉइंट था, टेक्स्ट बुक था, लाइब्रेरी था। अब देखिए मल्टीमीडिया हो गया, वो डिजिटल लाइब्रेरी तक हम पहुंच गए, ऑन डिमांड तक हम पहुंच गए। और एक ई लर्निंग का सबसे बड़ा जो एडवांटेज है वो है जो लर्नर का पेस है उसके हिसाब से वो मैनेज कर सकता है, उसकी जो स्पीड है, मतलब अगर स्लो लर्नर है तो उस हिसाब से ज्यादा टाइम ले सकता है, लेकिन क्लासरूम में वो इस तरह की फैसिलिटी उसको नहीं मिलती, क्योंकि क्लास का एक टाइम होता है, लिमिटेड टाइम, जिसमें नेक्स्ट क्लास का स्टार्ट होने से पहले वो ओवर हो जाती है, तो वो लिमिटेशन ई लर्निंग में ओवरकम हो जाती है। मोड्स की अगर बात करें, आपने बहुत सारे मतलब मोड्स सुने होंगे ई लर्निंग के, जैसे वेब बेस्ड लर्निंग या ऑनलाइन लर्निंग जिसको हम कहते हैं। दिस रिक्वायर्स वेल फंक्शनिंग इंटरनेट कनेक्शन विद गुड बैंडविड्थ एंड कंपैटिबल सॉफ्टवेयर। ये जो मोड है ई लर्निंग का, इसके लिए जो रिक्वायरमेंट है वो गुड बैंडविड्थ होना चाहिए और कंपैटिबल सॉफ्टवेयर इसके लिए होना चाहिए, तभी आप ये कर सकते हैं। दूसरा है कंप्यूटर बेस्ड लर्निंग। दीज आर द मोड्स ऑफ ई लर्निंग, कितने मोड्स है जिससे ई लर्निंग की जा सकती है। CD ROM instructional material है जिसमें compact disk record the information and the learner can run the CD ROM on their computer। जब उसको जरूरत होती है वो CD ROM run करके उसमें जो material दिया है उससे वो learning acquire कर सकता है, gain कर सकता है। Webinars हैं जिसका आज की date में बहुत ज़्यादा प्रचलन है, मतलब बहुत सुनने में ये term use हो रही है, e-conference, webinars। वेबिनार्स आर बेसिकली ऑनलाइन वर्कशॉप और मास वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग थ्रू द इंटरनेट, ये भी एक ई लर्निंग का एक मोड है। वर्चुअल लर्निंग, जैसा कि स्टार्टिंग में हमने आपसे बात की कि एक एनवायरनमेंट क्रिएट किया जाता है, विजुलाइज किया जाता है कि वी आर इन ए क्लासरूम फ्रॉम देयर ओन प्लेस, जहाँ भी हम हैं वहाँ से एक फील करवाया जाता है कि आप जैसे एक नेचुरल क्लासरूम होता है उसकी तरह आप बैठे हैं। जैसा कि अभी बात करी गोपाल जी ने कि वर्चुअल मोड में हम एक दूसरे से बात कर रहे हैं, फिजिकल प्रेजेंस हमारी नहीं, लेकिन एक एनवायरनमेंट जो है क्रिएट किया जाता है लर्निंग एनवायरनमेंट। मोबाइल लर्निंग भी इसका मोड है एक, जिसमें लर्नर एक्सेस देयर लर्निंग मटेरियल ऑन देयर मोबाइल डिवाइसेस, वेरियस मोबाइल एप्लीकेशंस, एजुकेशन मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च हुई है जिसमें स्टूडेंट्स इंफॉर्मेशन देखता है, नोटपैड्स, टैबलेट्स, मोबाइल फोन्स, MP3 प्लेयर्स, पॉडकास्ट, एजुकेशनल ऐप, बहुत सारी ऐसी चीजें जहाँ से स्टूडेंट्स नॉलेज या टेक्नोलॉजी के माध्यम से न्यू इंफॉर्मेशन को गेन करता है। वीडियो बेस्ड लर्निंग भी एक मोड है। अब हम बात करेंगे कि फैक्टर्स क्या हैं ऐसे जो इफेक्ट ई लर्निंग इफेक्टिवनेस के लिए इंपॉर्टेंट है। बेसिकली देयर आर 4 फैक्टर्स जिसके ऊपर पूरी की पूरी ई लर्निंग हमारी बेस्ड होती है। फर्स्ट एंड इम्पॉर्टेंट वन इज लर्नर। जब तक लर्नर नहीं है तो पूरी की पूरी ई लर्निंग की बात करना ही एक सपने जैसा लगता है कि किसको ये हम कन्वे करेंगे मैसेज। तो लर्नर, वो भी एक्टिव लर्नर का होना बहुत जरूरी। सेकेंड वन इज लर्निंग मटेरियल, वट वी आर प्रोवाइडिंग टू द लर्नर, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट इन एनी प्रिंट फॉर्म, सॉफ्ट कॉपीज एंड ऑडियो वीडियो लेक्चर, देयर आर सो मेनी मेथड्स थ्रू विच वी कैन प्रोवाइड मटेरियल टू द लर्नर। तो सेकेंड वन इज लर्निंग मटेरियल। थर्ड वन इज लर्निंग एटमोसफियर। एटमोसफियर किस तरह का है वहाँ पे, मतलब वो एक अवेयरनेस है वहाँ पे, द पीपल दोज हु आर वर्किंग इन दिस सिस्टम वेदर दे आर अवेयर अबाउट द न्यू टेक्नोलॉजी इंट्रोड्यूस्ड और द लर्नर आर अवेयर अबाउट थ्रू विच टेक्नोलॉजी दे आर गोइंग टू एड्रेस बाय देयर ट्रेनर टीचर्स। और लास्ट इसमें आता है टेक्नोलॉजी, क्योंकि टेक्नोलॉजी का मेन यूज है एडवांस टेक्नोलॉजी। जितनी भी एडवांस टेक्नोलॉजी इंट्रोड्यूस होती है क्या उनका यूज किया जा रहा है, क्या वो यूज की जा रही है,
तो ये फैक्टर्स हैं जो ई लर्निंग के लिए बहुत इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं। इट स्टार्ट फ्रॉम लर्नर, लर्निंग मटेरियल, लर्निंग एटमोसफेयर कैसा है, एंड देन लास्ट वन इज टेक्नोलॉजी, द टेक्नोलॉजी विच वी आर यूजिंग। उसके बाद डिलीवरी मेथड्स, पहले हमने बात करी मोड्स की, देन डिलीवरी मेथड्स कौन कौन से। मैं आपको जस्ट नाम इनके बताऊंगा, कंप्यूटर मैनेज लर्निंग जिसको CML हम कहते हैं, कंप्यूटर असिस्टेड इंस्ट्रक्शन CAI, सिंक्रोनस ऑनलाइन लर्निंग, ये डिलीवरी मेथड्स हैं ई लर्निंग के, असिंक्रोनस ऑनलाइन लर्निंग, इंटरेक्टिव ऑनलाइन लर्निंग, इंडिविजुअल ऑनलाइन लर्निंग एंड कोलैबोरेटिव ऑनलाइन लर्निंग, ये बहुत सारी हैं। लेकिन हम जिन दो पॉपुलर मेथड्स हैं ई लर्निंग के उनके ऊपर थोड़ा बातचीत करेंगे। वन इज सिंक्रोनस लर्निंग एंड अनदर वन इज असिंक्रोनस लर्निंग। सो व्हाट इज सिंक्रोनस लर्निंग? लर्निंग एंड टीचिंग टेक्स प्लेस इन द रियल टाइम, रियल टाइम मीन एट द सेम टाइम आई एम आस्किंग समथिंग फ्रॉम यू एंड यू आंसर द क्वेश्चन विच आई आस्क फ्रॉम यू, दैट इज सेम टाइम टीचिंग एंड लर्निंग टेक्स प्लेस एट द सेम टाइम while the trainer and learners are physically separated from each other। जो अभी हम at present हैं, मैं किसी जगह पे बैठा हूँ और आप जितने भी participants हैं वो अपने अपने places पे हैं, तो ये synchronous learning है। Example अगर इसमें लें, अगर कोई live video broadcast हो रहा है, कोई हम television पे broadcast हो रहा है, audio video conferencing, internet, इस तरह के जितने भी ये हमारे वो हैं example, वो synchronous learning है। Telephone, शेयरिंग चैट, चैट हम शेयर करते हैं, वो भी आपका सिंक्रोनस लर्निंग का एक पार्ट है। सेकेंड वन इज असिंक्रोनस लर्निंग, इट्स वाइस वर्सा ऑफ सिंक्रोनस लर्निंग। करेक्टरिस्टिक्स फॉर असिंक्रोनस लर्निंग इज द फैक्ट दैट द ट्रेनर प्रिपेयर्स द कोर्सवेयर मटेरियल बिफोर द कोर्स टेक्स प्लेस। इसमें क्या होता है बेसिकली कि हमने कोई चीज पहले से तैयार कर ली, कोर्स मटेरियल जो ऑडियो वीडियो के फॉर्म में हो सकता है, टेक्स्ट के फॉर्म में हो सकता है, वो हमने कहीं पे प्रोवाइड कर दिया किसी प्लेटफॉर्म पे, और लर्नर कभी भी उसको, जब भी उसको समय रहे, उसको वीडियो को वो देखेगा, ऑडियो को सुनेगा, टेक्स्ट मटेरियल अगर अवेलेबल है उसको पढ़ेगा, उसके बाद जो उसकी क्वेरीज होंगी उसके बाद वो रेज करेगा। एट द सेम टाइम जैसा सिंक्रोनस लर्निंग में होता है, वो असिंक्रोनस लर्निंग में पॉसिबल नहीं है। तो ये अनदर फॉर्म है, मेथड्स है ई लर्निंग का। एग्जाम्पल जैसे अगर हम करें, न्यूज ग्रुप्स होता है, कंप्यूटर बेस्ड ट्रेनिंग, इस तरह के जितने भी हमारे एक्टिविटीज होती हैं जहाँ पे रियल टाइम एट द सेम टाइम टीचिंग एंड लर्निंग इज नॉट पॉसिबल एट द सेम टाइम, वो हमारा जो मोड मेथड या मोड है वो हमारा असिंक्रोनस लर्निंग है। तो बेसिकली जो मेन दो मेथड हम यूज कर रहे हैं, सिंक्रोनस एंड असिंक्रोनस methods of e-learning। Then एक नए terminology आगे, जैसे e-teaching and e-teachers, you must know about the who are the e-teacher and what is e-teaching। Basically it is to overcome the learning challenges and the possible achievements and to bridge this gap। जो ये gap बहुत बड़ा हो गया, जैसे pandemic की अगर बात करें, इस gap को जो अगर कम करें, तो e-teaching अपने आप में बहुत रोल प्ले करी आज की डेट में। इज द एप्रिसिएशन ऑफ लाइव टीचिंग विद स्ट्रीमिंग लेक्चर, व्हाइट बोर्ड्स, डाउनलोडेबल स्लाइड सेट्स एंड डिस्कशन फॉर्म। ई टीचिंग इज एन ऑटोमेशन ऑफ एन एग्जिस्टिंग टीचर सेंटर्ड एजुकेशन अप्रोच। एंड व्हाट आर एंड हु आर ई टीचर्स हु वर्क इन एन इंटरनेट एनवायरमेंट, क्योंकि जो इंटरनेट एनवायरमेंट में काम करें, बोथ रेगुलर एंड वर्चुअल क्लासरूम सिचुएशंस, दे आर They called e-teachers. They build new concept of working in time and space, and they find new learning resources as they interact with information, material, and ideas with their learners and colleagues. So this is all about and who, what is e-teaching and who are the e-teachers and what are the impacts on teaching learning process. E-learning का क्या इम्पैक्ट है टीचिंग लर्निंग प्रोसेस का, मतलब कुछ एक ऐसे इश्यूज हैं जिनके ऊपर बहुत ज्यादा इम्पैक्ट है टेक्नोलॉजी एनेबल्ड एजुकेशन का, बेसिकली टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में। इट इम्प्रूव्स एफिशिएंसी बोथ इन लर्निंग एंड टीचिंग। आज की डेट में तो ये बहुत साबित हो रहा है कि इम्प्रूव्स
इम्प्रूवमेंट बहुत लर्निंग और टीचिंग में टेक्नोलॉजी के माध्यम से हुआ है। इंक्रीजेस मोटिवेशन मोटिवेट किया लोगों को नई चीज़ों को जानने के लिए, उसको बताने के लिए और अपनी नॉलेज को एनहांस करने के लिए। अंडरस्टैंडिंग इससे बड़ी है, कोलैबोरेट लर्निंग बहुत ज़्यादा प्रमोट हुई है इसके माध्यम से। गिव न्यू अप्रोच टू लर्निंग एंड वर्किंग, एक आप देख रहे हैं कि नया एनवायरनमेंट क्रिएट हो रहा है टेक्नोलॉजी एनेबल्ड एजुकेशन से। नई नई चीज़ों को जान के लोगों ने उसको इम्प्लीमेंट किया है जहाँ पे वो काम करते हैं। आज की डेट में छोटे बच्चों से लेके मतलब किड से लेके बड़ों की क्लासेस आप देख रहे हैं ऑनलाइन हो रही है, घर बैठे बच्चे स्टडी कर रहे हैं। वो एक जो गैप क्रिएट हो गया था कि कैसे पढ़ाई होगी, तो ये ऑनलाइन टेक्नोलॉजी एनेबल्ड एजुकेशन ने उस गैप को कम किया, ब्रिज का काम किया है टीचर्स और लर्नर के बीच में। सेल्फ इवेल्युएशन का काम करती है, वाइड रीच है इसकी एंड कंसिस्टेंट मटेरियल अवेलेबल है, फ्लेक्सिबल है। जैसा कि हमने कहा, कभी भी किसी भी समय आप, जब भी आपका समय है, गुड इंटरनेट कनेक्टिविटी अगर आपके पास अवेलेबल है, आप कभी भी उसको यूज कर सकते हैं। उस जो मटेरियल अवेलेबल है उसको आप पढ़ सकते हैं, वीडियो अवेलेबल है उसको देख सकते हैं। एंड जो क्विक लर्नर्स, स्लो एंड क्विक लर्नर का जो पेस है उसको भी कम करता है। जैसे कि हमने स्टार्टिंग में बात करी कि जो थोड़ा स्लो लर्नर है उसके लिए भी इसमें बहुत सारे पेस है, वो अपने हिसाब से अपने टाइम को मैनेज करता, वो उसको देख सकता है। एडवांटेजेस की अगर हम बात करें तो कॉस्ट एंड टाइम को तो इसने कम किया, देर इज नो डाउट अबाउट इट। एंड लर्नर्स में हैव द ऑप्शन टू सेलेक्ट लर्निंग मटेरियल दैट मीट्स देयर लेवल ऑफ नॉलेज इंटरेस्ट। ये बहुत बड़ा एक ऑप्शन है लर्नर्स के पास कि उसका जो देयर लेवल ऑफ नॉलेज इंटरेस्ट है उसके हिसाब से मटेरियल चूज करता है, पढ़ता है, देखता है। लर्नर कैन स्टडी वट एवर दे हैव एक्सेस टू अ कंप्यूटर इंटरनेट, उसको जो अवेलेबल होता है उसके एज पर नीड्स एंड रिक्वायरमेंट वो उसको देखता है, पढ़ता भी है। फ्लेक्सिबिलिटी टू ज्वाइन डिस्कशन है उसके पास, एग्जिट एंड एंट्री का उसके पास ऑप्शन रहता है। डिफरेंट लर्निंग स्टाइल्स आर एड्रेस, बहुत सारे लर्निंग स्टाइल्स इस ई लर्निंग के माध्यम से एड्रेस हुए हैं। डेवलपमेंट ऑफ कंप्यूटर एंड इंटरनेट स्किल्स, ये इट्स वेरी सरप्राइजिंग टू नो दैट जिनको नहीं भी आता था, मतलब वो उन्होंने कंपल्सन में सीखा या जैसे भी सीखा, लेकिन आज की डेट में बहुत सारे टीचर्स ऐसे थे स्कूल्स में या कहीं भी, एक ऑब्लिगेशन उनके ऊपर हो गया कि आपको क्लास ऑनलाइन लेनी है क्योंकि देयर इज नो अदर ऑप्शन। उनको भी ये चीज़ सीखनी पड़ी, उनके लिए भी बड़ा इंटरेस्टिंग रहा। तो एक स्किल्स डेवलप हुई है सब में, और टेक्नोलॉजी का, जो टेक्नोलॉजी से दूर भागते थे, टेक्नोलॉजी से भी नहीं थे, वो भी इसके प्रति जो है उनका उत्साह जो बढ़ा है। सेल्फ नॉलेज, सेल्फ कॉन्फिडेंस भी बढ़ाता है, जैसा कि मैंने आपको कहा कि जिनको टेक्नोलॉजी से लगता था कि क्या चीज़ है, वो भी इस चीज़ को कर रहे हैं, तो उनका सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ रहा है, जो लर्नर्स को भी एनकरेज करता है कि नई नई रिस्पॉन्सिबिलिटी ले, वो नई नई चीज़ों को सीखे। जैसा कि आप, यू ऑल नो अबाउट एडवांटेजेस, तो डिसएडवांटेजेस भी उसके होंगे। बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है कि अनमोटिवेटेड लर्नर्स इसमें रहता है, क्योंकि देर इज नो कंट्रोल ओवर द लर्नर्स फ्रॉम द एंड ट्रेनर एंड या टीचर्स एंड, क्योंकि लर्नर अपनी जगह पे है। तो एक मोटिवेशन का जो फैक्टर होता है, जो डायरेक्ट फेस टू फेस हम किसी को मोटिवेट कर सकते हैं, वो इसमें मिसिंग रहता है। Sometime लर्नर में फील आइसोलेटेड, सेंस ऑफ आइसोलेशन, क्योंकि आप अपनी जगह पे, आपको लगता है कि किसी से कोई चीज पूछा जाए, डिस्कशन किया जाए, तो जो क्लासरूम में ट्रेडिशनल सिस्टम में पॉसिबल था कि अगर कोई इमीजिएट क्वेरीज है आपकी जो आप अपने ग्रुप से पूछ सकते हैं, वो यहाँ मिस की जाती है। टेक्नोलॉजी इश्यूज, जैसा कि अभी प्रीवियस लेक्चर को अब्दिया जी का सुन रहा था कि टेक्नोलॉजी इश्यूज तो अभी है, स्पेशली द स्टेट्स, हिली स्टेट्स जहाँ पे हम काम कर रहे हैं, बहुत सारे यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट्स में कुछ एक प्लेसेस, ब्लॉक्स ऐसे हैं जहाँ पे टेक्नोलॉजी इशू बहुत बड़ा है। फोन कनेक्टिविटी पुअर है, तो हम कहाँ सोचेंगे कि कोई वीडियो लेक्चर यहाँ से ऑनलाइन डिलीवर करें या कुछ मटेरियल उनको डिलीवर करें। तो बहुत सारे टेक्नोलॉजी इशूज अभी हैं जो ओवरकम ओवर द पीरियड ऑफ टाइम जो कम होंगे हम उम्मीद करते हैं, ताकि जितना भी रिसोर्सेस अक्रॉस द वर्ल्ड है, मतलब एक्सपर्ट्स के द्वारा बनाया हुआ डिफरेंट प्लेटफॉर्म पे, वो उनको अवेलेबल हो सके
अगर ये टेक्नोलॉजी इश्यूज भी दूर हो जाते हैं। टीचर ट्रेनिंग्स एक मेजर रोल है, क्योंकि बहुत सारे अभी एक ग्रुप ऐसा भी है जो टेक्नोलॉजी से फुली अवेयर नहीं है, मतलब टेक्नोलॉजी से भी नहीं है, तो टीचर ट्रेनिंग भी रिक्वायर्ड है कि उन टीचर्स को ट्रेन किया जाए, उन टेक्नोलॉजी के बारे में बताया जाए, हैंड्स ऑन ट्रेनिंग हो, सो दे कैन यूज द मैक्सिमम यूज ऑफ टेक्नोलॉजी अवेलेबल एंड मेथड्स अवेलेबल थ्रू दिस टेक्नोलॉजी एनेबल्ड एजुकेशन। एज फार एज द बेनिफिट्स ऑफ ई लर्निंग इज कंसर्न, कन्वीनियंट है। कन्वीनियंट इसलिए कि सेल्फ सर्विसेज है, ऑन डिमांड है, सेल्फ पेस्ड एंड फ्लेक्सीबिलिटी है, कॉस्ट इफेक्टिव है क्योंकि वर्चुअल लर्निंग एनवायरनमेंट है, मटेरियल कॉस्ट को ये कम करता है, ट्रेवल एंड अकोमोडेशन कॉस्ट को कम करता है, इसीलिए कॉस्ट इफेक्टिव है। मीडिया रीच है, मीनिंग टू से इजियर टू अंडरस्टैंड एंड मोर एंगेजिंग, रिपीटेबल है, एज मैनी टाइम एज यू लाइक, कितने भी टाइम जब भी आपको जरूरत हो आप उसको रिपीटेबल वे में सुन सकते हैं, देख सकते हैं, उस मटेरियल को पढ़ सकते हैं, एंड ईजियर टू मोनिटर प्रोग्रेस, बहुत सारे उसमें असाइनमेंट्स दिए जाते हैं और जिसमें बड़ा काम का क्या आप अपने को असेस कर सकते हैं थ्रू क्विजेस, पजल्स, बहुत सारे ऐसे बनाए गए हैं जिससे आप अपने प्रोग्रेस को मोनिटर कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे कि ई लर्निंग जो है वो उसको डेवलप करने के लिए, उस कल्चर को डेवलप करने के लिए क्या क्या रिक्वायर्ड है, उसके लिए तीन मेजर है हमारे यहाँ, लर्नर, टीचर एंड एडमिनिस्ट्रेटर, जो इस ई लर्निंग एंड कल्चर को बिल्ड करने में एन प्लेज एन इम्पोर्टेंट रोल। ऑन द इन द केस ऑफ लर्नर, ही और शी शुड बी सेल्फ डायरेक्टेड, सेल्फ मोटिवेटेड, सेल्फ रेगुलेटिंग एंड लाइफ लॉन्ग लर्निंग उसके अंदर ये होना चाहिए। देन हम एक ई लर्निंग कल्चर को बिल्ड कर सकते। टीचर के एंड से क्या होना चाहिए, टीचर ट्रेनर्स व्हाट वी कैन कॉल इट, डेवलप नॉलेज एंड स्किल, उसको अपने मतलब अंदर नॉलेज एंड स्किल को डेवलप करना है, अंडरस्टैंड लर्निंग एंड इट्स नीड टू फैसिलिटेट लर्निंग, क्रिएट लर्निंग अपॉर्चुनिटी, ये एक टीचर को क्रिएट करने पड़े। ऑन द पार्ट ऑफ एडमिनिस्ट्रेटर, क्रिएट लर्निंग एनवायरमेंट क्रिएट करना पड़ेगा, प्रोवाइड ICT इंफ्रास्ट्रक्चर, रिसोर्सेस फॉर लाइफ लॉन्ग लर्निंग, क्योंकि विदाउट ICT इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड किए कहीं भी ये ई लर्निंग का जो एनवायरमेंट है, एटमोसफेयर, वो क्रिएट नहीं किया जा सकता। तो लर्नर, टीचर एंड एडमिनिस्ट्रेटर, इन तीनों का रोल, मेन रोल प्ले करते हैं एक ई लर्निंग एनवायरमेंट को क्रिएट करने। टीचिंग एड्स कहाँ से कहाँ तक पहुँच गया, ये मतलब कहने वाली बात नहीं, ब्लैक बोर्ड से स्टार्ट हुई ये चीज, OHP TV से लेके LCD PC व्हाइट बोर्ड तक हम पहुंच गए, कितना रेवोल्यूशनरी चेंज आप देख रहे हैं टीचिंग एड्स में थ्रू टेक्नोलॉजी। तो ब्लैक बोर्ड से जर्नी स्टार्ट की और आज हम व्हाइट बोर्ड तक पहुंच गए। ये जो लास्ट टू इयर्स यू ऑल हैव ऑब्जर्व दैट इन दिस पेंडेमिक, दिस ई लर्निंग मोटिवेट educators to make use of new technology to enhance learning and overall education performance. बहुत बड़ा role play किया है इसने, एक जो gap create हो गया था वो e-learning से उसको कम किया गया। It revealed the potential of new technology. Basically, pandemic revealed the potential. इसने potential को reveal किया technology का, especially those using e-learning and information communication टेक्नोलॉजी, स्पेशली इन एजुकेशन, कि क्या पोटेंशियल। अभी बहुत सारे ऐसे एरियाज हैं, इश्यूज हैं जिनके ऊपर काम करना है, अगर इस तरह के सिचुएशन भगवान न करे दोबारा क्रिएट हो, अगर हो जाती है सिचुएशन, अभी भी उससे जूझ रहे हैं, तो क्या अदर वेज हैं, मोड्स हैं जिनके माध्यम से ये टीचिंग लर्निंग प्रोसेस कंटिन्यू रहनी चाहिए, जिसको लाइफ लॉन्ग लर्निंग कहते हैं, वो कंटिन्यू रहनी चाहिए। इसमें दो तीन टर्म्स जो दिए गए थे उसमें, कन्वेंशनल एजुकेशन सिस्टम, ODL और कॉरेस्पॉन्डेंस एजुकेशन, थोड़ा सा आपको मैं इसका वर्ड आई यूज दूंगा कि कैसे ये तीनों आपस में डिफरेंट है, मतलब इनमें डिफरेंस है और किस तरह इसमें ICT का बहुत बड़ा रोल प्ले रहता है।
कन्वेंशनल एजुकेशन सिस्टम बेसिकली इज अ टू वे कम्युनिकेशन बिटवीन द टीचर एंड द स्टूडेंट्स यूजिंग प्रिंटिंग मटेरियल, जहां से हमने पढ़ा है वो कन्वेंशनल एजुकेशन सिस्टम है। टू वे कम्युनिकेशन टीचर सेंटरिंग का है। टीचर सेंटरिंग मीन टीचर क्लासरूम में आते हैं, वो पढ़ाते हैं, उनका एक मतलब जो सिलेबस है उस वो उन्होंने सिलेबस के अकॉर्डिंग अपने लेक्चर्स प्रिपेयर किए होते हैं, वो डिस्कशन मोड में या लेक्चर मोड में स्टूडेंट्स को कन्वे करते हैं, तो टीचर सेंट्रिक रहता है। रेगुलर कॉन्टैक्ट क्लासेस होती है, रेगुलर फेस टू फेस क्लासेस होती है, स्टूडेंट्स आते हैं क्लासरूम में और वहाँ पे वो टीचर्स अपना लेक्चर डिलीवर करते हैं। और ओपन एंड डिस्टेंस लर्निंग में क्या है, यूजिंग डेवलपमेंट्स इन ICT, क्योंकि जैसा कि इन द बिगनिंग आई सेड दैट विदाउट ICT डिस्टेंस एजुकेशन की कल्पना ही नहीं की जा सकती आज की डेट में। होल सिस्टम इज बेस्ड ऑन ICT, शिफ्ट फ्रॉम ओरल टीचिंग एंड लर्निंग टू टेक्नोलॉजी मेडिएटेड लर्निंग। कितना बड़ा शिफ्ट है, ओरल टीचिंग से हम टेक्नोलॉजी मेडिएटेड लर्निंग में चले गए। तो दिस इज अबाउट ODL। फ्लेक्सीबिलिटी इन चॉइसेस ऑफ कोर्स टाइम एंड ड्यूरेशन ऑफ स्टडी, ये फ्लेक्सीबिलिटी है हमारे कोर्सेज में, ये ODL में ही फैसिलिटी है, ट्रेडिशनल सिस्टम में ये फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है। ट्रेडिशनल सिस्टम बेसिकली टीचर सेंटरिंग एंड वेयर एज ODL इज लर्नर सेंटरिंग। हम वही चीज तैयार करते हैं इन द फॉर्म ऑफ SLMs, सेल्फ लर्निंग मटेरियल, ऑडियो वीडियो, जो लर्नर को सेंटर में रख के ध्यान में रख के बनाया जाता है। तो बेसिकली दिस सिस्टम इज लर्नर सेंटरिंग। Now another one is correspondence education. Correspondence education आपने बहुत सारी conventional traditional university में देखा होगा, open and distance इसमें वो रहता है हमारा ODL का, मतलब it's a part of conventional system। तो वहाँ पे ये distance education एक director होते हैं जो उसको run करते हैं और कन्वेंशनल के साथ ये पैरेलल चलता है। ये सिस्टम एग्जाम ओरिएंटेड है, ये पोस्टल कम्युनिकेशन होता है या स्टडी मटेरियल सिंगल मीडियम इसमें रहता है, प्रिंट मटेरियल स्टूडेंट्स को SLM के फॉर्मेट में दिया जाता है एंड इट्स अ पार्ट ऑफ कन्वेंशनल यूनिवर्सिटी, वहां पे ये काम करता है। तो ये तीन सिस्टम बेसिकली सिस्टम तो इन इंडिया वी हैव ओनली टू सिस्टम, वन इज ट्रेडिशनल और कन्वेंशनल सिस्टम एंड अनदर वन इज डिस्टेंस ओपन एंड डिस्टेंस लर्निंग। तो ये जो कॉरेस्पॉन्डेंस एजुकेशन है ये बेसिकली पोस्टल कम्युनिकेशन जिसको हम बोल सकते हैं, ये पार्ट ऑफ कन्वेंशनल यूनिवर्सिटी का एक पार्ट होता है। उसमें जो कोर्सेस वहाँ पे ऑपरेट किए जाते हैं वो ODL पैटर्न पे या ODL का जो मैंडेट है उस मैंडेट पे वो ऑफर किए जाते हैं। बेनिफिट्स की हमने बात कर ली ई लर्निंग की, कि लेक्चर्स कैन बी टेकन एनी नंबर ऑफ टाइम, ऑफर एक्सेस टू अपडेटेड कंटेंट, क्विक डिलीवरी ऑफ लेसन, रिड्यूस कॉस्ट, दिस इज ऑल बेनिफिट्स अबाउट ई लर्निंग। अप टू डेट लर्निंग कंटेंट रहता है, इजी एक्सेसिबिलिटी रहती है इसमें। बेनिफिट्स फॉर डिसेबल्ड लर्नर्स, ये देखिए बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है कि डिसेबल्ड लर्नर जो दूसरी जगह पे उसको जाने में प्रॉब्लम है, जो डिसेबल हैं फिजिकली डिसेबल हैं, कई तरह की डिसेबिलिटी उनमें हो सकती है, तो ई लर्निंग में इतना सारा उनके लिए वेरिएशन है, चाहे वो ब्लाइंड है, डम है, डेफ है, किसी भी तरह का, वो हर तरह का उसमें उसको फैसिलिटेट किया गया है थ्रू ई लर्निंग, जो कन्वेंशनली ट्रेडिशनल सिस्टम में नहीं पॉसिबल हो सकता है इनकी डिसेबिलिटी के कारण, लेकिन ई लर्निंग में ये फैसिलिटी या ये फैसिलिटेशन उनको दिया जाता है। ई कंटेंट बेसिकली इट इंक्लूड्स ऑल काइंड्स ऑफ कंटेंट क्रिएटेड एंड डिलीवर्ड थ्रू वेरियस इलेक्ट्रॉनिक मीडिया। सो ई कंटेंट क्या है, हमारा ऑल काइंड्स ऑफ कंटेंट क्रिएटेड एंड डिलीवर्ड थ्रू वेरियस इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, अवेलेबल इन मैनी सब्जेक्ट्स एंड इट कैन बी यूज्ड बाय वाइड वैरायटी ऑफ लर्नर विद डाइवर्स नीड्स, अलग अलग तरह की जिनकी नीड्स हैं, जरूरत है, डिफरेंट बैकग्राउंड्स हैं जिनकी, उस तरह के लिए भी वैरायटी जितने भी लर्नर्स हैं उनके लिए ई कंटेंट जो है अवेलेबल है। ये थ्रू इमेजेस, टेक्स्ट, वीडियोस, एनिमेशंस, ऑडियो, ऑल दीज एलिमेंट्स कंप्राइज ई कंटेंट।
अगर इसको समराइज करें हम, नाउ आई एम गोइंग टू समराइज ई लर्निंग, ओनली ई लर्निंग पार्ट. ई लर्निंग हैज कम्प्लीटली ट्रांसफॉर्म द वे इन विच लर्निंग इज इम्पार्टेड टू लर्निंग. एक ट्रांसफॉर्मेशन इसने इस एजुकेशन सिस्टम में ला दिया कि अगर मान लो पैंडेमिक भी अगर किसी इस तरह का रहता है तो किस तरह से हम इस पैंडेमिक में भी हमारी जो टीचिंग लर्निंग प्रोसेस है या जो जर्नी है उसको कैसे कंटिन्यू रख सकते हैं. ट्रेडिशनल चाक एंड बोर्ड मेथड ऑफ टीचिंग ई लर्निंग मेक्स लर्निंग सिंपलर इजियर एंड मोर इफेक्टिव. ई लर्निंग बेसिकली अगर कहना चाहिए इज द फ्यूचर एज इट प्रोवाइड्स नॉलेज मोर कन्वीनियंटली जो लर्नर है उसकी पेस के अकॉर्डिंग उसके चॉइस के अकॉर्डिंग ये फैसिलिटी उसको दी है. इट हेल्प्स पीपल रीच देयर ड्रीम. बहुत सारे लोगों को सपना होता है कि वो एजुकेशन लें अपने रिगार्डलेस ऑफ देयर एज जॉब एंड एनीथिंग कहीं भी हैं वो किसी भी समय हैं वो अपने कोर्स को कंप्लीट कर सकें अपने नॉलेज को एनहांस कर सकें अपने लर्निंग को इम्प्रूव कर सकें. दिस कैन बी पॉसिबल ओनली विद द हेल्प ऑफ दीज ई लर्निंग टूल्स. Technology enabled educations can provide a platform to those who can have their dream, who can fulfill their dream of education and who can completing their education from learning a new course. So this is all about e-learning. Ek issues aur diya tha report writing ka. Report writing basically from the point of view of research I am going to discuss and I am sharing my experience with you about report writing. Report writing basically a statement of the result of an investigation on any matters. हम जो भी काम करते हैं कोई हमने रिसर्च किया इन्वेस्टिगेट किया उसकी एक कंप्लीट रिपोर्ट या इंफॉर्मेशन जो हम दूसरों को देना चाहते हैं दिस इज रिपोर्ट एंड हाउ वी कैन राइट इट इन इफेक्टिव एंड इम्प्रेसिव वे वो हम बात करेंगे. इट इज बेसिकली ओरिजिनाइज्ड फैक्चुअल ऑब्जेक्टिव प्रेजेंटेशन ऑफ इंफॉर्मेशन. रिपोर्ट इज ए कम्प्रिहेंसिव डॉक्यूमेंट एंड कवर ऑल एस्पेक्ट्स ऑफ द सब्जेक्ट मैटर ऑफ स्टडी. जितने भी हमने उस पर्टिकुलर रिसर्च या स्टडी में हमने एस्पेक्ट्स को देखा वो सबको कवर करता है वो हमारी एक रिपोर्ट है. रिपोर्ट राइटिंग इज बेसिकली इज एन आर्ट. रिपोर्ट लिखना भी एक आर्ट है. बट हम जो भी मैसेज कन्वे करना चाह रहे हैं व्हाट वी आर गोइंग टू कन्वे क्या हम कन्वे कर पा रहे हैं मतलब जिस भी टारगेट ऑडियंस के लिए हमने रिपोर्ट तैयार की है क्या हम उसको वो मैसेज कन्वे कर पा रहे हैं थ्रू दिस रिपोर्ट एंड दिस वी कैन डन विद द हेल्प ऑफ रिपोर्ट राइटिंग. सिग्निफिकेंस क्या रिपोर्ट राइटिंग का. इट इज कंसिडर्ड अ मेजर कंपोनेंट ऑफ द रिसर्च स्टडी एज रिसर्च रिमेन्स इनकम्प्लीट विदाउट रिपोर्ट. It should be brief and compact document. It should give complete picture of problem under investigation. हमने जो भी investigation किया उसकी complete picture, brief में जो भी target audience है उसको वो present की जाए. Reports communicate the planning, policies and other matter regarding an organization. A good report is one which is drafted in simple and clear language. आपकी जो भी रिपोर्ट है वो it should be drafted in very simple and clear language. हर कोई उसको समझ सके जिसके लिए हमने वो रिपोर्ट मतलब तैयार की है. It should not be difficult. ये difficult नहीं होनी चाहिए. Reader should be able to understand the entire report easily, exactly and quickly. आसानी से उसको समझ सके तेजी से उसको समझ सके और जो मैसेज व्हाट वी आर गोइंग टू कन्वे उस मैसेज को समझ सके. सो दिस इज ऑल अबाउट द सिग्निफिकेंस ऑफ रिपोर्ट राइटिंग. बेसिकली द वन कंपोनेंट व्हिच इज वेरी इंपॉर्टेंट इन रिपोर्ट राइटिंग इट शुड बी ब्रीफ एंड इट शुड बी इन सिंपल एंड क्लियर लैंग्वेज. दिस इज द बेसिक प्रिंसिपल ऑफ टू राइट ए रिपोर्ट. Mechanism of writing a report as far as is concerned, size and physical design is very important. बहुत बड़ी रिपोर्ट अगर आपने या हमने तैयार की और जिसको लोग पढ़े ही नहीं तो उसका कोई भी फायदा नहीं है मतलब उसका कोई देर इज नो यूज. ले आउट मतलब उसका जो लेआउट है वो इट इफेक्टिव अट्रैक्टिव होना चाहिए. उसमें जितने भी कोटेशंस हमने लिए
वो एक प्रेजेंटेबल वे में रिप्रेजेंट होनी चाहिए। फुटनोट्स जो हम देना चाह रहे हैं वो अट्रैक्टिव हो और राइट प्लेस पे हम उन फुटनोट्स को दें। उसके बाद आता है डॉक्यूमेंटेशन स्टाइल। उसका डॉक्यूमेंटेशन स्टाइल कैसा होना चाहिए? डॉक्यूमेंटेशन स्टाइल्स मींस एज फार एज रेफरेंसेस इज कंसर्न, इट शुड बी रिगार्डिंग डॉक्यूमेंटेशन एनी गिवन वर्क शुड बी गिव एसेंशियल फैक्ट्स अबाउट द एडिशन यूज। द कॉमन ऑर्डर मे बी डिस्क्राइब, जैसे कि हमने किसी का रेफरेंस अगर किसी को साइट किया हमने रिसर्च पेपर में, और जब हम उसका पूरा रेफरेंस देंगे तो सबसे पहले उसमें क्या आता, ऑथर्स नेम, देन ईयर जिस भी ईयर में है वो पब्लिश हुआ है, टाइटल ऑफ वर्क उसका जो उसने काम किया है उसका टाइटल क्या है, उसको अंडरलाइन कर दीजिए, इटैलिक्स इंडिकेटेड ट्रैक कर दीजिए, प्लेस का क्या है उसका एंड नेम ऑफ पब्लिशर्स और पेज नंबर क्या है। ये डॉक्यूमेंटेशन स्टाइल है आपका, ताकि कोई भी इजीली उसको एक्सेस कर सके कि ये पर्टिकुलर जो आपने कोड किया है साइट किया है वो कहाँ पे अवेलेबल है। एब्रीवेशंस हम यूज करते हैं, इट शुड बी प्रॉपरली गिव प्रॉपर इंफॉर्मेशन अबाउट द एब्रीवेशन वी यूज्ड। स्टैटिस्टिक्स, जितनी भी हम स्टैटिस्टिक्स यूज करते हैं, प्रेजेंटेड इन द फॉर्म ऑफ टेबल, चार्ट, बार्स एंड लाइन ग्राफ्स, पिक्टोग्राम, सच प्रेजेंटेशन शुड बी सेल्फ एक्सप्लेनेटरी एंड कंप्लीट इट इन सेल्फ, मतलब कंप्लीट होनी चाहिए अपने आप में और सेल्फ एक्सप्लेनेटरी होनी चाहिए। द फाइनल ड्राफ्ट, फाइनल ड्राफ्ट रिवाइजिंग एंड रिवाइजिंग या रीराइटिंग द रफ ड्राफ्ट ऑफ द रिपोर्ट शुड बी डन विद ग्रेट केयर बिफोर राइटिंग द फाइनल ड्राफ्ट। उसके बाद हमारा आता है बिब्लियोग्राफी। बिब्लियोग्राफी अदर देन रेफरेंसेस, इसके अलावा दीज आर द सोर्सेस विच वी कैन यूज व्हाइल वी कैन गो फॉर फर्दर स्टडी। एंड लास्ट वन इज प्रेपरेशन ऑफ इंडेक्स एट द एंड ऑफ द रिपोर्ट, एंड इंडेक्स शुड बी ऑलवेज प्रिपेयर्ड, इट शुड बी गुड गाइड टू द रीडर। अपेंडिक्स में आपने जो भी उसमें एनेक्सेस आप लगाना चाहें, कोई रिपोर्ट्स ये क्वेश्चन भी स्टडी किया है आपने तो अपेंडिक्स में आप उसको लगाएंगे, ताकि एंड इट एट द एंड ऑफ द रिपोर्ट इट एक्ट्स एज ए गाइड टू द रीडर, ये गाइड की तरह काम करता है। एज फार एज द टाइप्स ऑफ रिपोर्ट इज कंसर्न, देयर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ रिपोर्ट बट मेनली थ्री टाइप्स ऑफ रिपोर्ट विच आई एम गोइंग टू डिस्कस विद यू। इंफॉर्मेशन ओनली रिपोर्ट्स, दिस इज वन काइंड ऑफ टाइप, दिस प्रोवाइड ओनली बेसिक इंफॉर्मेशन, वेरी शॉर्ट रिपोर्ट राइटिंग ऑन मंथली बजट, स्टाफ एब्सेंटीज एंड एज ऑन, दिस इज सिंपल काइंड ऑफ टाइप ऑफ रिपोर्ट। अनदर वन इज रिसर्च रिपोर्ट, मोस्ट वाइडली यूज रिपोर्ट, इम्पोर्टेंट फॉर यूनिवर्सिटी लेवल जहाँ पे रिसर्च का काम होता है, इंक्लूड्स R&D सब्जेक्ट जहाँ पे रिसर्च एंड डेवलपमेंट के काम होते हैं, एंड राइटिंग MD या PhD थीसिस के हम रिपोर्ट जब बनाते हैं, सो ऑल दीज रिपोर्ट्स कवर अंडर द कैटेगरी ऑफ रिसर्च रिपोर्ट्स। लास्ट वन इज केस स्टडी एनालिसिस रिपोर्ट्स, इट इंक्लूड्स रियल टाइम एग्जांपल के जो हम स्टडी करते हैं वो रिपोर्ट, जो हमारी रिपोर्ट्स होती हैं वो केस स्टडी रिपोर्ट टाइप्स में होती हैं। सबमिट ए रिपोर्ट बेस्ड ऑन केस गिवन टू यू, हमको कोई केस स्टडी के लिए दिया गया होता है उसके बेस पे जो रिपोर्ट तैयार की जाती है वो इसमें कवर होती है। वाइडली यूज्ड इन यूनिवर्सिटी लेवल कंपटीशंस, यूनिवर्सिटी लेवल कंपटीशन पे बहुत सारी रिपोर्ट्स हम यूज करते हैं वो हमारी केस स्टडी एनालिसिस रिपोर्ट्स कहलाती है। तो देयर आर थ्री मेनली रिपोर्ट्स, मेनी मोर टाइप्स ऑफ रिपोर्ट्स आर देयर बट इंफॉर्मेशन ओनली रिपोर्ट्स विच प्रोवाइड ओनली बेसिक इंफॉर्मेशन, रिसर्च रिपोर्ट्स विच वी कॉमनली यूज इन वाइल वी आर डूइंग या कंप्लीटिंग आवर रिसर्च वर्क, केस स्टडी रियल टाइम एग्जाम्पल के ऊपर हम जब स्टडी करते हैं वो हमारी केस स्टडी एनालिसिस रिपोर्ट्स कहलाती हैं। वट आर द फीचर्स ऑफ वेल रिटन रिपोर्ट, क्या फीचर होने चाहिए एक रिपोर्ट में जो उस रिपोर्ट को ऑथेंटिकेट करे, अट्रैक्टिव, इफेक्टिव बनाए। ए गुड रिपोर्ट हैज ए क्लैरिटी ऑफ थॉट, उसमें क्लैरिटी ऑफ थॉट होना चाहिए कि जो हम कहना चाह रहे हैं वो मैसेज
या क्लियर होना चाहिए, उसमें कोई एम्बिग्युटी नहीं होनी चाहिए, कंप्लीट एंड सेल्फ एक्सप्लेनेटरी होनी चाहिए रिपोर्ट, कंप्लीट हो और सेल्फ एक्सप्लेनेटरी हो ताकि आसानी से उस टारगेट ऑडियंस को वो समझ में आ सके, कंप्रिहेंसिव बट कंपैक्ट, मतलब कंपैक्ट हो, ऐसा नहीं कंप्रिहेंसिव कि बहुत बड़ी लेंथी रिपोर्ट बना दे, पर कंपैक्ट होनी चाहिए जो मैसेज कन्वे, जो हम कहना चाह रहे हैं उस मैसेज को कन्वे करने, प्रॉपर उसमें डेट होनी चाहिए, सिग्नेचर होनी चाहिए एंड प्रेजेंटेड इन ए ल्यूसिड स्टाइल में, एक अट्रैक्टिव गुड लुकिंग स्टाइल में रिपोर्ट होनी चाहिए, क्लैरिटी ऑफ थॉट और सेल्फ एक्सप्लेनेशन इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट व्हाइल वी आर राइटिंग ए रिपोर्ट एंड इट शुड बी कंप्लीट एंड सेल्फ एक्सप्लेनेटरी. टू राइट ए गुड रिपोर्ट वन शुड नो, तीन चीजों का मतलब नॉलेज होना बहुत ही जरूरी है. व्हाई वी आर राइटिंग द रिपोर्ट, हम इस रिपोर्ट को क्यों लिख रहे हैं, व्हाट नीड्स टू गो इनटू द रिपोर्ट, उस रिपोर्ट में क्या क्या आएगा, एक्सटेंट ऑफ द रिपोर्ट शुड बी क्लियर, उस रिपोर्ट का एक्सटेंट बहुत क्लियर होना चाहिए. सो वन शुड नो व्हाई व्हेन या व्हाई ही और शी इज गोइंग टू राइट अ रिपोर्ट, व्हाट व्हाई आर वी राइटिंग द रिपोर्ट, ये क्लियर होना चाहिए, क्यों लिख रहे हैं हम इस रिपोर्ट को, उसका ऑब्जेक्टिव क्लियर होना चाहिए, इसको रिपोर्ट को लिखने की आवश्यकता क्या है, ये चीजें माइंड में होना बहुत जरूरी है. अब एक स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें, स्ट्रक्चर जो रिपोर्ट का है वो किस तरह से, मतलब पार्ट्स ऑफ द रिपोर्ट क्या होते हैं, कंटेंट्स क्या होता है, इट स्टार्ट फ्रॉम टाइटल पेज, इट स्टार्ट फ्रॉम द टाइटल पेज, देन एंड व्हाट टाइटल पेज कवर्ड, नेम ऑफ द रिपोर्ट एंड डेट, नेक्स्ट वन इज टेबल ऑफ कंटेंट्स, what you find in your report, this is table of contents, summary, a summary of the report, next one, then introduction, introduction basically covers background, problem, approach, definition of special word used, and next one methods, methods or procedure which lead to the findings, kaun kaun se methods humne use kiye, this covered under this part, the methods, findings, results of investigation, research and calculations, उस particular काम को करने की क्या क्या findings रहे, results क्या रहे उसके, then discussions, comparing the results with the other researchers, discussions कर सकते हैं discussion form में कि औरों ने जो काम किया है उसके साथ compare कर सकते हैं कि ये results किस तरह के रहे. Conclusion, conclusion drawn from the findings. Findings से जो हम conclusion, हमारी जो हमने काम किया, हमने जो research किया, investigate किया, उसकी conclusion क्या रहा? Findings से conclusion drawn करें. Then recommendations. क्या what we are going to recommend to that particular institute or organizations? क्या recommend करना चाहें? अगर क्या हमारी recommendations on the basis of our research or investigation, think that should be done as a result. Then last one is bibliography or references, we can call it books, articles, magazine, reports and document that has used for references. Jo bhi humne use kiya wo hamara bibliography part mein aata. So this is all about the complete structure of a report. It starts from title page, table of contents, summary, introduction, methods, then findings, discussion, conclusion, recommendation, and last one is bibliography. And what are the basic function of all these? To inform, to convenience, and to persuade reasons कि हमने ये काम क्यों किया. अब एक issue तो था इस discussion में, feedback and surveys. Basically, feedback and surveys, अगर as far as concerned of this workshop or webinar is concerned, अगर इसका effectiveness अगर हमने जानना है कि ये जो 5 दिन की workshop हमारी रही कितनी effective रही, क्या हम जिस objective को लेके ये workshop conduct की थी वो objective meet हुआ कि नहीं हुआ, या further इसमें और क्या हो सकता है, क्या उसमें सजेशंस ऐसे हैं जो इनकॉर्पोरेट किए जा सकते हैं ताकि नेक्स्ट टाइम जब भी इस तरह की वर्कशॉप की जाए
तो वो ज्यादा इफेक्टिव अट्रैक्टिव हो, इंटरेक्टिव हो और ज्यादा से ज्यादा लोगों को उसमें जोड़ा जा सके और उनको अवेयर किया जा सके टेक्नोलॉजी के लिए। तो वो काम हमारा करता है बेसिकली सर्वेज एंड फीडबैक। कंपनी लेवल पे भी कस्टमर सेटिस्फेक्शन के लिए बहुत सारे फीडबैक किए जाते हैं, सर्वे फीडबैक किया जाता है। ये क्यों किए जाते हैं बेसिकली क्या है, मैंने आपको इसका पर्पज लाइव मतलब एग्जांपल जो हमारा एक्चुअल एग्जांपल है अभी जो वर्कशॉप, अगर इसकी इफेक्टिवनेस हमने जाननी है या इसमें इम्प्रूवमेंट क्या रिक्वायर्ड है, क्या फर्दर इसमें हो सकता है, वो जानना है, दैट कैन ओनली बी डन विद द हेल्प ऑफ फीडबैक, फीडबैक ऑफ पार्टिसिपेंट्स, फीडबैक ऑफ रिसोर्स पर्सन, फीडबैक ऑफ द सर्विस प्रोवाइडर, दोज हु आर इंक्लूडेड इन दिस सिस्टम। क्या और हो सकता है जिससे हम इस बार अगर कोई कमी रह गई या कोई सबसे इसका बेस्ट पार्ट क्या रहा इस वर्कशॉप का, तो वो हम फीडबैक और सर्वे से ही जान सकते हैं। इसमें होता क्या बेसिकली, वेयर इंप्लॉइज एंड एटसेट्रा आर सर्वेड ऑन वर्क प्लेस इश्यूज एंड एटीट्यूड्स, उसके बारे में जाना जाता है कि क्या वर्क प्लेस पे इश्यूज हैं, क्या उनके एटीट्यूड्स हैं। इट एनेबल्स नो अबाउट द इश्यूज ऑफ द एम्प्लॉय रिगार्डिंग देयर वर्क प्लेस। अगर कोई इम्प्रूवमेंट वर्क प्लेस में लाना है उसके लिए, जैसे ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट का अगर कॉन्सेप्ट किसी ऑर्गेनाइजेशन में, उसके उसके बारे में जानना है कि जो वर्कर हैं, एम्प्लॉयज हैं, आर दे अवेयर अबाउट द ट्रेनिंग एंड उसके बारे में जो ट्रेनिंग प्रोग्राम चलाए गए हैं उनसे अवेयर है कि नहीं है, क्या फर्दर हो सकता है उनके लिए। सो सर्वे फीडबैक इज अ प्रोसेस इन विच ऑर्गेनाइजेशन मेंबर प्रोवाइड इंफॉर्मेशन वेरियस ऑर्गेनाइजेशन इश्यूज, बहुत सारे इश्यूज हैं उसके बारे में वो इंफॉर्मेशन ये प्रोसेस है प्रोवाइड करते हैं इस प्रोसेस के माध्यम से। रिसीव फीडबैक ऑन द रिजल्ट्स, क्या रिजल्ट्स उसके बारे में फीडबैक जानते। टेक एप्रोप्रिएट एक्शंस टू एड्रेस द क्रिटिकल नीड्स एंड कंसर्न, जैसा कि मैंने आपको बताया कि अगर कोई ऐसा बहुत बड़ा कंसर्न किसी पर्टिकुलर एक्टिविटी या इवेंट्स में रहा है, उसको कैसे इमीडिएट एड्रेस किया जाए ताकि नेक्स्ट टाइम वो उसकी रेपिटेशन ना हो, वो चीज़ दोबारा ना हो, उसमें इम्प्रूवमेंट लाई जाए, और अगर कोई चीज़ अच्छी है तो उसको कैसे मेंटेन रखा जा सकता है। जैसे अगर मान लो वर्कशॉप में इफेक्टिवनेस ऑफ ट्रेनर जान सकते हैं या टेक्नोलॉजी जो यूज की वो कितनी इफेक्टिव रही और उसमें क्या फर्दर हो सकता है, ये भी मतलब फीडबैक और सर्वे से ये जान सकते हैं। यूज टू आइडेंटिफाई और मेजर द हैप्पीनेस सेटिस्फेक्शन, वो जो मैंने आपको कहा कि अगर बिजनेस एंटिटी के उसमें देखें हम, तो वहाँ हैप्पीनेस और सेटिस्फेक्शन अगर जानना हो तो फीडबैक एंड सर्वे कैन बी इम्पोर्टेंट टूल्स टू आइडेंटिफाई और मेजर द हैप्पीनेस एंड सेटिस्फेक्शन ऑफ different business entities on customer. Basic objective क्या है इसका, what is the basic objective of this feedback survey? To assist the organization in diagnosing the problem and developing action plan for problem solving. Problem को diagnose करना है कि क्या problems हैं, what are the problems areas and what we can do immediate action, developing action plan for problem solving, कि उस problem को solve करने के लिए क्या action plan हमारे पास हो सकता है, क्योंकि वो हम जान सकते हैं थ्रू सर्वेज एंड फीडबैक। टू असिस्ट द ग्रुप मेंबर्स टू इंप्रूव द रिलेशनशिप थ्रू डिस्कशन ऑफ कॉमन प्रॉब्लम, बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन में बहुत कन्फ्लिक्ट्स हो सकते हैं, तो उसको भी हम सर्वे या फीडबैक से जान सकते हैं, उसको इम्प्रूव कर सकते हैं, कीपिंग इन व्यू द रिलेशनशिप टू बिल्ड हेल्दी रिलेशनशिप अमंगस्ट ऑल द एम्प्लॉइज दोज हु आर वर्किंग अंडर द सेम रूफ इन ऑर्गेनाइजेशंस, कि एक हेल्दी एनवायरनमेंट उन लोगों के बीच में रहे, तो वो फीडबैक एंड सर्वे कैन प्ले एन इम्पोर्टेंट रोल। इम्पोर्टेंस इज की टू इम्प्रूव एंड एनहांस वेदर एन इंडिविजुअल ग्रुप बिजनेस यूनिट कंपनी ऑर्गेनाइजेशंस, उस काम को इंफॉर्मेशन जो उसको मिली है थ्रू फीडबैक एंड सर्वे, उसके बेसिस पे क्या कितने वो बेटर डिसीजन या इन्फॉर्म्ड क्विक डिसीजन ऑर्गेनाइजेशन लेता है, ये इम्पोर्टेंस सर्वे एंड फीडबैक की अपने आप में है, क्योंकि उसी से पता लगता है कि एम्प्लॉयज का एटीट्यूड या उनका कंसर्न क्या है, या बहुत सारे सजेशंस ऐसे होते हैं जो लोअर लेवल से हायर लेवल की तरफ आते हैं, एंड इन दिस प्रोसेस सर्वे एंड फीडबैक कैन प्ले एन इम्पोर्टेंट रोल। बेनिफिट्स इसके बहुत सारे हैं, प्रोडक्ट्स को
क्योंकि अगर आपने सर्वे किया प्रोडक्ट से रिलेटेड या सर्विस से रिलेटेड के, इट हेल्प्स इन इम्प्रूवमेंट करता है उनको कि कैसे प्रोडक्ट को इम्प्रूव किया जाए, सर्विसेज को इम्प्रूव किया जाए जो हम प्रोवाइड कर रहे हैं ऑर्गेनाइजेशन में. कस्टमर सेटिस्फेक्शन में बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो कैसे कस्टमर सेटिस्फेक्शन को मेजर किया जा सकता है, उनके ओपिनियन किस तरह के हैं और कैसे इम्प्लॉइज को या कस्टमर को उनका रिटेंशन बढ़ाया जा सकता है. रिलायबल सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है एंड कस्टमर एक्सपीरियंस आपके प्रोडक्ट के बारे में वो हम जान सकते हैं थ्रू सर्वे एंड फीडबैक. और ये हेल्प करता है बेसिकली बहुत सारे जो डिसीजंस हमारे हैं उनमें, क्योंकि मोस्टली जितने भी डिसीजंस किसी ऑर्गेनाइजेशन में लिए जाते दैट इज बेस्ड ऑन द इंफॉर्मेशन कलेक्टेड विद द हेल्प ऑफ सर्वे एंड फीडबैक. चैलेंजेस इसके बहुत सारे हैं क्योंकि कई बार बहुत एक्यूरेट एंड ऑनेस्ट आंसर्स नहीं मिलते. आपने भी बहुत सारे सर्वेस किए होंगे, उसमें हम फील करते हैं कि कई बार किसी ने कहा कि चलो ये यार फीडबैक है आप इसको भर दीजिए, उसने भी ठीक है आपने कहा तो हम भर देते, तो वो एक्यूरेसी उसमें नहीं आती, ऑनेस्ट आंसर्स नहीं आते. तो जैसा कि हमने कहा कि टेक क्विक एंड प्रॉपर एक्शंस ऑन द बेसिस ऑफ द डिसीजन टेकन, वो एक्यूरेट ऑनेस्ट आंसर नहीं होने से उसमें वो बात नहीं रहती कि जो डिसीजन लिए जाएंगे वो करेक्ट ही होंगे. कई बार जो हमारा रिस्पोंडेंट्स है जिससे हम आंसर्स चाह रहे हैं वो अपने आप को कंफर्टेबल फील नहीं करता आंसर देने में, और कई बार लैक ऑफ मेमोरी ऑन द सब्जेक्ट या वो बहुत ही बोर फील कर रहा है कि क्या जवाब देना, चलो जो मन में आया वो कर दे. तो इस तरह के कुछ एक ड्रॉबैक्स हैं, इसके चैलेंजेस हैं, अगर इनको ओवरकम कर लिया जाए तो बहुत अच्छे आंसर्स या ऑनेस्ट आंसर एक्यूरेट आंसर्स उस क्वेश्चंस के जो हम पूछते हैं विद हेल्प ऑफ सर्वे एंड फीडबैक वो अच्छे रिजल्ट्स हमको दे सकता है. सर्वे एंड फीडबैक को अगर थोड़ा सा कंपैरिजन देखें हम लास्ट में जरा कंक्लूड करने से पहले कि सर्वे और फीडबैक में बेसिकली क्या फर्क है दोनों में देखा जाए तो है क्या है. सर्वे यूजुअली कंसिस्ट ऑफ ए सीरीज ऑफ क्वेश्चंस, बहुत सारी एक क्वेश्चंस की सीरीज होती है जो हम लोगों से पूछते हैं. दिस कुड बी रिलेटेड टू कलेक्टिंग फीडबैक, फीडबैक से रिलेटेड एंड डूइंग रिसर्च ऑन स्पेसिफिक टॉपिक. सर्वे डाटा इज मोर इन डेप्थ एंड डिटेल्ड, बहुत ही डिटेल्ड एंड इन डेप्थ में किया जाता है सर्वे. However, the response rates are typically much lower than the feedback response. Feedback के comparative survey का response बहुत कम है क्योंकि बड़े level पे किया जाता है, detailed किया जाता है. Feedback भी is the collection of information. ये भी एक information collect करने का एक process है, लेकिन ये बहुत ही specific है. To a company, product, personal experience, collected by asking a specific questions. For example, how was your experience today? So this is the example of feedback. हमने उससे पूछा कि how was your experience today? आपका आज का अनुभव कैसा रहा? Specific questions हमने पूछा. लेकिन जो on the other hand survey है वो detailed questions उसमें रहते हैं. एक response rate उसमें बहुत कम रहता है as far as feedback is concerned. नेचुरल फॉर्मेट में होती है feedback, ओपन ended होती है. इसका रिस्पॉन्स रेट बहुत हाई होता है as compared to सर्वे. सर्वे मेथड्स थोड़ा सा बात कर लेते हैं. सर्वे मेथड देयर आर डिफरेंट काइंड ऑफ सर्वे मेथड्स. इंटरव्यूज इज वन ऑफ देम, ऑल्सो नोन एज इन पर्सन सर्वे जिसको हम बोलते हैं हाउस होल्ड सर्वे भी कहते हैं. दिस यूज टू बी वन ऑफ द मोस्ट पॉपुलर टाइप्स ऑफ सर्वे टू कंडक्ट. फोकस ग्रुप्स, हमने ग्रुप को फोकस ग्रुप कर रहे हैं जिससे हम स्पेसिफिक किसी कोई स्पेसिफिक स्टडी करना चाहते हैं तो एक ग्रुप फोकस जिसके ऊपर किया हमने वो हमारा सर्वे मेथड्स कहलाता है. टेलीफोन सर्वे, दिस कैन आल्सो बी टाइप ऑफ सर्वे. मेल इन सर्वे या ऑनलाइन सर्वे, ये हमारे सर्वे मेथड्स है डिफरेंट. मैंने बहुत सारे और भी हैं पर इंटरव्यूज, फोकस ग्रुप्स, टेलीफोन सर्वे, ऑनलाइन सर्वे ये मेनली यूज होते हैं. क्वालिटीज क्या होनी चाहिए गुड सर्वे क्वेश्चन. सबसे पहले तो जो क्वेश्चंस का पैटर्न है या जो क्वेश्चंस हम पूछते हैं सेंसिटिव एंड इट शुड नॉट बी रिलेटेड टू पर्सनल क्वेश्चन, मतलब पर्सनल क्वेश्चन अवॉइड करने चाहिए मैक्सिमम टाइम. और क्वेश्चंस का पैटर्न ऐसा होना चाहिए, बहुत बड़ा लेंथी नहीं होना चाहिए क्वेश्चन, स्पेसिफिक होना चाहिए
और उसका लॉजिक, एक लॉजिक ऑर्डर में क्वेश्चंस होने चाहिए। ऐसा ना हो कि पहले हमने उसके प्रोफेशन के बारे में पूछा, फिर हम उसके इंटरेस्ट के बारे में चले गए, फिर ऐसा एम्बिग्यूटी नहीं होनी चाहिए, कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, एक कंटिन्यूटी होनी चाहिए। मतलब सोर्स हमने पूछा किसी से कि आप कहाँ काम करते हैं, देन सोर्स ऑफ इनकम, इस तरह का क्वेश्चन में एक कंटिन्यूटी होनी चाहिए। और क्वेश्चन शुड बी स्मूथ एंड लॉजिकल, डज नॉट इम्प्लाई डिजायर्ड आंसर, रिमेंबर टू यूज ऑब्जेक्टिविटी। क्वेश्चन में ऑब्जेक्टिविटी का होना बहुत जरूरी है। रेस्पोंडेंट से हम इस तरह के क्वेश्चंस नहीं पूछने चाहिए कि उसके आंसर्स एम्बिगुअस हो। देयर शुड बी वन आंसर, स्पेसिफिक आंसर उसका होना चाहिए। और वो आंसर जो हमने, अगर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस अगर हम उससे पूछे तो वो आंसर उसमें होना चाहिए, एम्बिग्यूटी उसमें नहीं होना चाहिए। और आंसर देयर शुड बी वन आंसर, एक किसी क्वेश्चंस का एक ही आंसर होना चाहिए। ऐसा ना हो कि लगे कि ये भी हो सकता है, कि वो क्वेश्चंस अवॉइड करने चाहिए। एंड यूज वन और टू ओपन एंडेड क्वेश्चंस, ओपन एंडेड क्वेश्चंस हम पूछ सकते हैं टू नो कि उसके व्यूज क्या हैं। जहां पे क्लोज एंडेड क्वेश्चन, जहां हमने यस नो तक उसको लिमिट कर दिया, कि हमने पूछा कि आर यू इंटरेस्टेड इन दिस कोर्स, यस और नो। और जब हम पूछेंगे योर सजेशंस एंड द प्रॉब्लम्स यू फेस्ड, तो वो ओपन एंडेड होना चाहिए टू नो द एग्जैक्ट व्यू, एग्जैक्ट सिचुएशन एंड पोजीशन ऑफ दिस वर्कशॉप। तो वो ओपन एंडेड क्वेश्चन होना चाहिए कि वो क्या सोचता है इस बारे में। तो ये जब हम क्वेश्चन फ्रेम करें सर्वे के लिए, तो ये क्वालिटीज ध्यान में रखें कि क्वेश्चंस का ऑर्डर लॉजिक लॉजिकल हो, कंटिन्यूटी उसमें हो, एम्बिग्यूटी आंसर्स में ना हो, देयर शुड बी ओनली वन आंसर। और ओपन एंड क्वेश्चंस भी पूछने चाहिए टू नो द एग्जैक्ट सिचुएशन एंड पोजीशन ऑफ द इवेंट। और लास्ट में कंक्लूड करने से पहले कुछ एक टर्म्स अब्दिया जी ने आपके साथ डिस्कस करी, जो यूज होती है हमारी टेक्नोलॉजी एनेबल्ड एजुकेशन में, वो हमारी OERs, MOOCs, LMS। OER बेसिकली द टीचिंग लर्निंग मटेरियल, दोज आर अवेलेबल इन पब्लिक डोमेन अंडर लाइसेंस विद नो कॉस्ट। सो व्हाट इज OER? दीज आर लर्निंग, टीचिंग लर्निंग मटेरियल्स अवेलेबल इन पब्लिक डोमेन, पब्लिक डोमेन भी अवेलेबल होते हैं, ओपन लाइसेंस एंड विद नो कॉस्ट। इसको यूज कर सकते हैं लोग, पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। MOOCs इज एन ऑनलाइन कोर्स एमिंग लार्जर ऑडियंस अक्रॉस द वर्ल्ड, ओपन एक्सेस यूजिंग वेब बेस्ड प्लेटफॉर्म है बेसिकली MOOC। टिपिकली इट इंक्लूड्स वीडियो लेक्चर, ऑनलाइन प्रॉब्लम सेट, क्विजेस एंड डिस्कशन फॉर्म, इट्स अ प्लेटफॉर्म MOOCs। LMS इज सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन। वट इज एल एम एस? इज ए सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन दैट इज यूज फॉर ऑनलाइन कोर्स। ये एक सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन है जिसमें MOOCs से हम डिफरेंट कोर्सेज को प्रोवाइड करते हैं, विच फैसिलिटेट कोर्स एडमिनिस्ट्रेशन, ट्रैकिंग, रिपोर्टिंग एंड डिलीवरी। एग्जाम्पल ऑफ एल एम एस इज मूडल, ब्लैक बोर्ड लर्न, ओपन एजुकेशन। सो दीज आर द एग्जाम्पल ऑफ एल एम एस। ऑनलाइन लर्निंग एज वी डिस्कस इन द बिगनिंग, लर्निंग एजुकेशन दैट टेक्स प्लेस ओवर द इंटरनेट, इट इज ए फॉर्म वर्चुअल लर्निंग वी कैन कॉल इट। वन इज ब्लेंडेड लर्निंग। ब्लेंडेड लर्निंग इज नथिंग बट कंबाइंस ई लर्निंग टूल्स विद ट्रेडिशनल क्लासरूम लर्निंग टू एंश्योर मैक्सिमम इफेक्टिवनेस। ब्लेंडेड बेसिकली इज द इट ब्लेंड टू सिस्टम, ई लर्निंग टूल्स अलॉन्ग विद ट्रेडिशनल क्लासरूम फेस टू फेस। तो दोनों का ब्लेंड है इसमें, जहाँ पे ई लर्निंग टेक्नोलॉजी एनेबल्ड एजुकेशन को भी टूल्स जितने अवेलेबल हैं उनको यूज करते हैं ट्रेडिशनल क्लासरूम में। तो फेस टू फेस इंट्रैक्शन का कंपोनेंट भी इसमें रहता है, एंड जो टेक्नोलॉजी एनेबल्ड एजुकेशन के टूल्स हैं वो भी सब इसमें रहते हैं। तो दिस इज अबाउट ब्लेंडेड लर्निंग। सो दीज आर द टर्म, इम्पोर्टेंट टर्म्स, ये कॉमनली यूज टर्म्स व्हाइल वी आर टॉकिंग अबाउट टॉकिंग ऑफ टेक्नोलॉजी एनेबल्ड एजुकेशन। OER इज वन ऑफ देम, MOOCs, LMS, ऑनलाइन लर्निंग, मूडल, मूडल मॉड्यूलर ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड डायनेमिक लर्निंग एनवायरनमेंट, इज अ फ्री सोर्स ई लर्निंग सॉफ्टवेयर, इट्स अ
What is it is this free learning e-learning software platform, and last one is blended learning. So this is all about from my side, and thank you very much for giving me this opportunity, especially Dr. Gopal Dutt and you all participants, those who are from different parts of the country, those who listen me patiently. And this is all about my experience, which I have experienced in this system. And I have taken so many slides I will share with you. Due to some technical problem, I am unable to share my slides with you. But these I have compiled from various reliable e-source. This is my acknowledgement to the sources which I have taken, which I have used in the preparation of this presentation. One or two questions which I raised, and जो मेरे मन में भी है मैं आपसे शेयर करूंगा, आप उसके ऊपर सोचिएगा, उसका आंसर आप भी सोचिएगा. क्या ये जो टेक्नोलॉजी एनेबल्ड एजुकेशन है इज ए कम्प्लीमेंट्री और सब्स्टिट्यूट टूल फॉर टीचिंग एंड लर्निंग. ये जो हम टेक्नोलॉजी यूज कर रहे हैं, क्या ये कम्प्लीमेंट्री टूल है या सब्स्टिट्यूट है टीचिंग एंड लर्निंग के लिए? और दूसरा जो बहुत टाइम से क्वेश्चंस रेज हो रहा है, या क्या टैक्स वर्सेस टेक्नोलॉजी, क्या टेक्नोलॉजी टैक्स का प्लेस ले सकती है या दोनों का अपना अपना इंपॉर्टेंस है? सो दीज आर द क्वेश्चंस. आप इसके बारे में सोचिएगा, और जब भी किसी प्लेटफॉर्म पे आपको मौका मिलेगा तो इनका आंसर्स, या क्या हो सकता है इनका आंसर, वो आप सोचिएगा. थैंक यू वेरी मच वंस अगेन टू ऑल ऑफ यू. थैंक यू डॉक्टर साहब, बहुत बहुत आभार. आपने बहुत अच्छा जो है व्याख्यान दिया, और मुझे लगता है कि पीपीटी शायद कुछ टेक्निकल कारणों से शेयर नहीं हो पाई है. हाँ सर, कुछ नहीं शेयर कर पाया मैं आपको, वैसे इसको भेजूंगा अपने प्रतिभागियों के ग्रुप में शेयर कर देंगे. हमारे पास व्हाट्सएप ग्रुप बना हुआ है. सो थैंक यू बहुत सारी बातें आपने जो है रिसर्च फीडबैक सर्वे से लेकर के और तमाम सारे ऑनलाइन डिजिटल माध्यम के लर्निंग टूल्स के माध्यम से होते हुए बहुत दूर दूर तक हमें यात्रा में आप ले गए. और मुझे लगता है कि ये पीपीटी एक बार फिर से पढ़नी पड़ेगी जब आप इसको हमें साझा करेंगे. जरूर जरूर सर, बहुत रहा. थैंक यू धन्यवाद सर. आगे बढ़ते हैं कार्यक्रम को. अब हमारे पास इस सेशन के 20 मिनट बचे हैं और मुझे लगता है कि हमें समापन सत्र की तरफ आगे बढ़ना चाहिए. और सभी प्रतिभागियों को धन्यवाद, आभार कि आप समय से कर लीजिए. तो अगर कुछ फीडबैक आप देना चाह रहे हो इस सेशन के बारे में तो आप दे सकते हैं. कुछ आपके पास कमेंट्स हों, कुछ सवाल हों, तो ओवरऑल कुछ सवाल जवाब अगर आप करना चाह रहे हो, हमारे पास 1 से 2 मिनट का टाइम है. विथ इन 2 to 3 मिनट, 2-3 मिनट के अंदर हम तुरंत समापन सत्र की तरफ आगे बढ़ रहे हैं. और चूंकि लंच का भी टाइम हो रखा है, सब लोग लंच के लिए जाना चाह रहे होंगे, तो हमारा इच्छा है कि आप यहाँ से फ्री होने के बाद, रिलीज होने के बाद ही लंच के लिए जाएं. सो हमारे साथ डॉक्टर आशुतोष भट्ट सर भी जुड़ चुके हैं, और पार्थ जी आप जुड़े हुए हैं हमारे साथ. सो मैं सबसे पहले गोपाल सर, समापन सत्र का शुरुआत करें फिर. यस सर समापन सत्र की शुरुआत करते हैं. हाँ, तो गगन सर का बहुत बहुत धन्यवाद. गगन सर हमारे विश्वविद्यालय के सबसे सम्मानित प्रोफेसर्स में हैं, और सर ने समय दिया. नैक की व्यस्तता के कारण सर का समय, थोड़ा सा समय अभाव था, इसलिए हमने लास्ट में सर को जोड़ा डॉक्टर गोपाल ने. तो सर का हमेशा सभी की ओर से सम्मान रहता है. तो अब हम समापन सत्र की ओर बढ़ रहे हैं, और इस पूरी कॉन्फ्रेंस के जो इसका पूरा स्वरूप देने वाले डॉक्टर गोपाल दत्त हैं, और सारा सब कुछ उन्होंने शुरू से लास्ट तक सब कुछ उन्होंने किया, पूरा श्रेय डॉक्टर गोपाल को जाता है. तो मैं समापन सत्र की शुरुआत करते हुए, क्योंकि समय बहुत हो गया है और हमारे पार्टिसिपेंट भी लगातार जुड़े हुए हैं, और
पिछले 5 दिनों से लगातार जुड़ रहे हैं और ये बड़ी खुशी की बात है कि मैं आज सुबह भी मैंने देखा कि जब शुरू हुआ तो उसमें 12 के आसपास लोग थे और जैसे ही 5 मिनट बाद 30 से ऊपर हमारे पार्टिसिपेंट पहुंच गए थे, तो सभी को इंटरेस्ट बनाए रखे हैं सभी पार्टिसिपेंट, तो ये बड़ी खुशी की बात है। एक्सपर्ट भी एक से एक अच्छे एक्सपर्ट हमने कोशिश की थी इस वर्कशॉप में रखने की। तो जैसा कि इस पूरी वर्कशॉप के जो इसके डिजाइनर के हैं या इसको इसको स्वरूप दे वाले, इस हमारी पूरी वर्कशॉप को का स्वरूप बनाने वाले हमारे डॉक्टर गोपाल दत्त हैं, तो मैं डॉक्टर गोपाल से निवेदन करूंगा कि क्योंकि शुरू से लेके अभी तक सारी जानकारियां उन्हें हैं, तो मैं निवेदन करूंगा कि वो इसको ब्रीफ रिपोर्ट इस पूरी वर्कशॉप की दें कि इसमें जो है प्रथम दिन से लेकर के आज तक की। तो डॉक्टर गोपाल, ओवर टू यू। थैंक यू सर, धन्यवाद सर। सो इन 5 दिवसीय ऑनलाइन कार्यशाला का जो संक्षिप्त विवरण मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ, जिसमें हमारे पास बहुत सारे जो है एक्सपर्ट्स ने अपना ज्ञान हमारे साथ साझा किया। सो थैंक यू ऑल द पार्टिसिपेंट्स। जो संक्षिप्त रिपोर्ट हमने तैयार करी है, मैं उसको आपके सामने रखने जा रहा हूँ। डे वन का हम सेशन 1, 2 और 3 में मिस्टर बालम सिंह दफोड़ी जी का आभार करते हैं कि आपने डे वन का सेशन 1 लिया, डे वन का सेशन 2 मिस्टर आनंद सिंह पटवाल जी ने लिया और डे वन का सेशन 3 जो है डॉक्टर नवीन तिवारी जी ने लिया। सो सेशन 1 से हम शुरुआत करते हैं डे वन की रिपोर्टिंग की। सो जिसमें हमने जाना कि डिफरेंट जो है डिजिटल प्रमोशन स्ट्रेटजीज और वेबसाइट्स के माध्यम से हम किस तरीके से अपने अपने प्रोडक्ट्स को, अपने सर्विसेज को ब्रांड कर सकते हैं, लोगों के बीच में ले जा सकते हैं। जो डिजिटल कंज्यूमर हमारा है, जो डिजिटल प्लेटफॉर्म पर जो हमारे पास उपभोक्ता है, उसका जो कंज्यूमर बिहेवियर है वो किस तरीके से चेंज हो सकता है, क्योंकि बहुत सारे ऑप्शंस हमारे पास डिजिटल प्लेटफॉर्म में रहते हैं। साथ ही हमने जाना कि जो ब्लॉगिंग है उसका हैंड्स ऑन ट्रेनिंग हमारे पास हमारे साथ जो है मिस्टर बालम सिंह जी ने कराया। थैंक यू बालम सर। सेशन 2 में हमने जाना कि जो जो टेक्नोलॉजी का हम यूज करते हैं, डिफरेंट स्मार्ट डिवाइसेस हों, चाहे वो IoT हो, चाहे वो डिफरेंट गवर्नमेंट वेबसाइट्स हों, चाहे या यूँ बात करें कि डिजिटल इंडिया का जो प्रोस्पेक्ट्स है, जो फीचर्स हैं उसमें क्या क्या जो फीचर्स हैं, जो डिफरेंट स्कीम्स हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा संचालित प्रोग्राम डिजिटल इंडिया प्रोग्राम के, उसको हमने विशेष कर जाना। और डे वन का जो थर्ड सेशन था, डॉक्टर नवीन तिवारी जी, इन्होंने जो हमें चीज़ें हैंड्स ऑन कराए, उसके लिए मुझे लगता है कि सारे प्रतिभागियों के हमें फीडबैक भी लगातार मिल रहे थे। बहुत ही इंटरेस्टिंग सेशन था, जिसमें चाहे वो फेसबुक हो, चाहे वो ट्विटर हो, चाहे वो लिंक्डइन हो, इत्यादि जो जो हैवीवेट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, इन पर हम बिजनेस एक्टिविटीज़ कैसे कंडक्ट कर सकते हैं, फेसबुक में बिजनेस अकाउंट कैसे बना सकते हैं, कैसे अपने प्रोडक्ट को प्रमोट कर सकते हैं, लोगों के पास ले जा सकते हैं, उनसे फीडबैक और कमेंट्स और लाइक और इत्यादि चीजों के रूप में हम अपने अपने जो कैंपेन है, जो जो ब्रांडिंग कैंपेन है, उसको मॉनिटर इवन कर सकते हैं और अकॉर्डिंगली उसको स्ट्रेटजाइज कर सकते हैं, उसको उसकी स्ट्रेटजी में बदलाव कर सकते हैं एज पर द फीडबैक। सो थैंक यू डॉक्टर नवीन तिवारी। अब डे 2 की रिपोर्टिंग पर हम बात करते हैं। डे 2 में 3 सेशन हमने कंडक्ट कराए। पहला सेशन जो था वो डॉक्टर नवीन तिवारी जी का था, दूसरा सेशन जो था वो डॉक्टर आशुतोष कुमार भट्टी का था, और जो तीसरा सेशन था वो बहुत ही इंटरेस्टिंग था, जिसमें ऑडियो और वीडियो एडिटिंग के बारे में बात की गई थी, जिसमें हमारे पास 2 एक्सपर्ट थे, मिस्टर हरीश गोयल जी और मिस्टर अनिल नैनवाल जी। सो सेशन 1 से बात करते हैं। जो सेशन 1 था डे 2 का, उस पे वीडियो चैनल कैसे मैनेज किया जाए, उस पे क्या क्या टेक्निक्स अप्लाई की जाए, अच्छा वीडियो कैसे बनाया जा सकता है, यूट्यूब पर अगर कोई वीडियो चैनल बना के अपने आप को एस्टेब्लिश करना चाहता है एज ए यूट्यूबर, मुझे लगता है कि बहुत बेहतरीन जानकारी रही होगी। और साथ ही हमें गूगल जो है एडवर्ड्स और एनालिटिक्स की
हमें जानकारी मिली, जिस तरीके से हम अपने ट्रैफिक को जान सकते हैं, अपनी वेबसाइट पर आ रहे ट्रैफिक को एनालाइज कर सकते हैं, अकॉर्डिंगली अपने प्लान तैयार कर सकते हैं, अपने उपभोक्ताओं को या अपने जो विजिटर्स हैं जो हमारी वेबसाइट पर बने रहते हैं या आते हैं, उनकी मॉनिटरिंग कर सकते हैं, उनकी नीड्स के अकॉर्डिंग, उनकी उनके फ्लेवर के अकॉर्डिंग अपने जो है डिजाइन हम तैयार कर सकते हैं। डे टू का जो सेशन नंबर टू था, जो डॉक्टर आशुतोष कुमार भट्ट जी ने डिलीवर किया था, बहुत ही मजेदार सेशन था, जिसपे हमने जाना कि वेब 1.0 से लेकर के वेब 3.0 की जो जर्नी है, जो इवन हम कहें इंडस्ट्रियलाइजेशन है, जो ऑटोमेशन है, उसमें टेक्नोलॉजी का क्या रोल है। सो बहुत विस्तार से हमने उस सेशन को समझने की कोशिश करी कि आने वाले समय में भी हमें अपने स्किल में कितना बदलाव की आवश्यकता है, ताकि हम लोग भी नए वर्कफोर्स, जो डिमांडिंग वर्कफोर्स है इंडस्ट्री के बियॉन्ड, इंडस्ट्री की तरफ से, उसके लिए हम अपने फ्यूचर को, अपने यूथ को तैयार कर सकें, अपनी मानसिक रूप से एटलीस्ट हम तैयार हो सकें। ये तमाम सारी चीजों के बारे में हमने उसमें जाना। जो डे टू का सेशन थ्री था, उसमें हमें हमारे साथ हरीश गोयल जी जुड़े हुए थे, जिन्होंने एक ब्रीफ सेशन में, क्योंकि एक आधा घंटे का सेशन किसी सॉफ्टवेयर को समझने के लिए ना काफी है, ये आप भी जानते हैं, ये हम भी जानते हैं, लेकिन जो भी ब्रीफ जो समरी रूप में कह सकते हैं जो हो सकता था, उन्होंने अपनी तरीके से बेहतर प्रयास किया कि वो वीडियो को किस तरीके से एडिट किया जाए, क्या क्या उसके मूल फीचर्स हो सकते हैं, क्या उसके प्लेटफॉर्म्स हो सकते हैं, उसके बारे में जानकारी। हरीश जी, हम आपका आभार व्यक्त करते हैं। उसके बाद जो अगला सेशन था डे टू का, थ्री सेशन का जो नेक्स्ट पार्ट था, उसमें अनिल नैनवाल जी ने ऑडासिटी और यूं कहें कि ऑडियो एडिटिंग का और पॉडकास्ट का क्या रोल है, इसके बारे में हमारे जो ऑडियंस को आगाह किया, अपनी जानकारी साझा करी, अपना नॉलेज साझा किया, किस तरीके से कुछ ब्रीफली कहें तो कुछ एडिटिंग के पॉइंट्स भी बताए, नॉइज कैसे दूर किया जा सकता है, एक अच्छा एडिटिंग कैसे की जा सकती है, और प्लेटफॉर्म के बारे में जानकारी दी। और मुझे लगता है कि हमें आगे भी इस तरह का वीडियो ऑडियो एडिटिंग पर कुछ सेशन और हमें कंडक्ट कराने का मन है, तो हम आगे ऐसे कुछ कंडक्ट कराएंगे, तो आपको जो है जरूर अवगत कराएंगे। धन्यवाद अनिल नैनवाल जी, बहुत अच्छा सेशन आपका रहा। अब डे थ्री पर बात करें, सो डे थ्री पर जो सेशन वन था, वो प्रवीण त्रिपाठी जी हमारे साथ जुड़े हुए थे, जो SGRR देहरादून में हैं। सर, आपका थैंक यू, और आपने बहुत अच्छा कोशिश किया था कि हम उस सेशन को बहुत इंटरेस्टिंग बना पाएं, क्योंकि मैंने सारे एक्सपर्ट से ये रिक्वेस्ट किया था, ऑनलाइन मोड पर जब तक सेशन जो है इंटरेस्टिंग नहीं होगा, इंट्रैक्टिव नहीं होगा, तो थोड़ा सा जुड़ने में लोगों को असुविधा होती है, लेकिन बहरहाल आपने प्रयास किया और हमें इन्फोग्राफिक्स के बारे में जानकारी दी। और मैं आप सब लोगों से ये गुजारिश करता हूँ, जो इन्फोग्राफिक्स है वो बहुत ही मज़ेदार चीज़ है, हमें इन्फोग्राफिक्स को बाय ओन भी हमें जो है उसको समझने की और उस पर काम करने की आवश्यकता है। ये एक ताकत है, ये पावर है आज के समय, जहां पर आप ग्राफिक्स और इन्फॉर्मेशन को ग्राफिक्स के माध्यम से कैसे प्रेजेंट कर सकें ताकि वो ज़्यादा इम्पैक्टफुल हो, तो उस क्षेत्र में हम लोग काम करते हैं। और थैंक यू प्रवीण सर। हाँ, कुछ कनेक्टिविटी इशू जरूर रहा, जो लोग हमारे साथ जुड़े हुए उनको रहा, उनको लगा होगा, तो हम इन्फोग्राफिक्स का हैंड्स ऑन नहीं करा पाए बिकॉज ऑफ सम इंटरनेट इशू, सो मैं इसके लिए क्षमा चाहता हूँ आप सभी से। और अगला जो सेशन रहा वो हमने खुद ही डिलीवर किया था, पता नहीं कैसा रहा, अगर कुछ उसमें गलती हुई तो आई एम वेरी सॉरी, जिस पर हमने फाइलिंग पर बात करी थी, ई फाइलिंग, फाइल मैनेजमेंट कैसे किया जा सकता है, और ई गवर्नेंस के क्या क्या एप्लीकेशन हो सकते हैं, कैसे ई गवर्नेंस गुड गवर्नेंस और ट्रांसपेरेंट गवर्नेंस की तरफ मूव करता है, इस पर हमने बात करी थी। कोशिश करी कि कुछ महत्वपूर्ण बिंदु पर MS Word और Excel पर आपका ध्यान आकर्षण किया जाए, और आई डोंट नो जैसा भी रहा होगा सेशन, अगर कुछ कमियां रही हूँ तो आई एम सॉरी। नेक्स्ट सेशन डे थ्री का रहा डॉक्टर नितिन दीपक माथुर जी के द्वारा, बहुत ही मज़ेदार सेशन रहा, जिस पर डॉक्टर साहब ने हमें शेयर किया कि सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन की आज के वर्ल्ड में क्या उपयोगिता है। तो कई बार लोगों को लगता है कि ये सब टेक्निकल बातें हमारे किस काम की, नहीं भैया ऐसा नहीं है, हमारे काम का मोबाइल है, हमारे काम का इंटरनेट है, हमारे काम का फेसबुक है, तो सब कुछ हमारे काम का है, हम टेक्निकल हैं या नॉन टेक्निकल हैं, That doesn't matter. But that all these things are very essential for us. और डॉक्टर नितिन दीपक माथुर जी ने जिस तरीके से सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन की रूपरेखा रखी और उसको प्रैक्टिकल तौर पर समझाने की कोशिश करी, आई एम वेरी थैंकफुल टू यू। अगर आप हमारे साथ जुड़े हैं सो मैं आपका आभार करता हूँ, नहीं भी जुड़े हैं आप जहाँ भी हैं हमारी बात आप तक पहुँचेगी, थैंक यू सो मच, बहुत मज़ेदार सेशन रहा। अब डे फोर पर बात करते हैं। डे फोर का तीन सेशन हम लोगों ने कंडक्ट किया, जिसमें पहला सेशन मैंने स्वयं गोपाल
ने डिलीवर किया, दूसरा सेशन डॉक्टर पार्थ गौतम जी ने जो है डिलीवर किया, तीसरा सेशन जो है वो सुधीर पंत जी हमारे साथ जुड़े हुए थे, जिस पर सुधीर पंत जी ने सॉफ्ट स्किल्स के बारे में जो है डिस्कशन किया। सो डे फोर के सेशन वन की बात करें, जिस पे हमने कोशिश करी कि डिजी लॉकर जो सुविधा है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो मिशन मोड प्रोजेक्ट है, उस पर जो हैंड्स ऑन है वो हमने कोशिश करी कि अपने पार्टिसिपेंट के साथ साझा किया जाए। और दूसरा जो हमारा उद्देश्य था वो था साइबर लिटरेसी को थोड़ा सा बढ़ाना, साइबर अवेयरनेस की तरफ बढ़ाना, और हमारा कोशिश था कि साइबर पर क्या क्या डूज और डॉन डूज की तरफ इशारा करें। और जैसा कुछ भी सेशन रहा होगा वो तो आप लोग जो है देख रहे होंगे, अगर कुछ उसमें कमियां रही होंगी तो हम सुधार करेंगे अगली बार में। सेशन टू डे फोर का जो रहा वो डॉक्टर पार्थ गौतम जी ने डिलीवर किया, जिसमें वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग और शोध गंगा और इन्फ्लिपनेट NCERT इन तमाम सारी चीज़ों पर जो है डॉक्टर पार्थ ने अपनी बात रखी। और आई एम थैंकफुल टू डॉक्टर पार्थ गौतम कि आपने बहुत बेहतरीन तरीके से बहुत सारी चीज़ों को टच करने की कोशिश करी। और डे फोर का जो सेशन थ्री रहा, जो आफ्टर लंच सेशन होता है, उसमें मिस्टर सुधीर पंत जी हमारे साथ थे, आप लोगों ने उस सेशन को एंजॉय किया होगा। तमाम सारी चीज़ें और बहुत बारीक बारीक चीज़ें, बिकॉज वो इंडस्ट्री एक्सपर्ट हैं और तमाम लंबे कार्य कार्य लंबे समय तक जो है इंडस्ट्री में काम किया है। तो जो पंत सर हैं उनको आइडिया है कि क्या क्या चीज़ें हमारे लिए सॉफ्ट स्किल के तौर पर बहुत ज़रूरी हैं। बहुत सारी चीज़ें वीडियो के माध्यम से, ऑडियो के माध्यम से, PPT के माध्यम से आपके साथ साझा की गई। हम जो है सुधीर पंत सर का बहुत जो है धन्यवाद ज्ञापित करते हैं कि आपने बेहतरीन सेशन हमारे प्रतिभागियों के सामने रखा। और अब बात करते हैं डे फाइव पर। डे फाइव पर जो पहला सेशन था वो डॉक्टर आशीष कुमार अवधिया जी का था, और बहुत ही इंटरेक्टिव सेशन रहा। आप लोगों ने अभी अभी की बात है आपने देखा और एंजॉय किया, और बहुत सारी चीज़ें उन्होंने बहुत कम समय में बहुत सारी चीज़ों को कवर करा, और जो भी उन्होंने आपको एक्टिविटी के लिए लिंक शेयर किए हैं और जो चीज़ें उन्होंने कही हैं, मुझे उम्मीद है कि आप सब लोग भी उन सारी चीज़ों को जो है इस्तेमाल में लाएंगे, उनका सदुपयोग करेंगे, ताकि हम अपनी स्किल को एनहेंस कर सकें। और डे मैं एक बार फिर से डॉक्टर आशीष कुमार अवधिया जी को थैंक यू कहना चाहूँगा कि सर आपने बहुत सारी चीज़ों को बहुत कम समय में संक्षिप्त रूप से प्रेषित किया। डे फाइव सेशन टू डॉक्टर गगन सिंह जी ने डिलीवर किया, और किसी का टेक्निकल कारणवश उनकी PPT साझा नहीं हो पाई, मैं उसके लिए खेद प्रकट करता हूं। और अभी बहुत जल्दी आपको व्हाट्सएप ग्रुप पर पूरी PPT शेयर करूंगा, ये भी वादा करता हूं। और बहुत बहुत बेहतरीन जो सेशन था, चूँकि बहुत सारी चीज़ें थी, तमाम सारे टॉपिक्स उसमें थे, उन सारे टॉपिक्स के बारे में कुछ कुछ जो है टच करके उन सारी चीज़ों को समेट ले पाना 1 घंटे 1.25 घंटे में, ये बहुत आसान नहीं होता है। मैं एक बार फिर से डॉक्टर गगन सिंह जी का आभार प्रकट करता हूं। और आज के इस कार्यशाला की जो 8 नवंबर से 12 नवंबर तक चल रही थी, मैंने मुख्य मुख्य अंश एक रिपोर्ट के तौर पर आपके साथ साझा किए। धन्यवाद।